لیکن کچھ معذرت کے ساتھ میں شروع کروں گا. اس سے معذرت اس لیے کہ وقت جو ہے وہ تھوڑا بہت ضائع ہو گیا, لیکن بہرحال مجھے ایک گھنٹے کا وقت ہے تو میں کوشش کروں گا کہ ایک گھنٹے میں کچھ بتا سکوں آپ لوگوں کو. دیکھیں جیسا کہ مجھے بتایا گیا اور کچھ میں نے بھی لوگوں سے بات چیت کی, تو اندازہ یہ ہوا کہ یہ سب لوگ جتنے آپ پارٹیسپینٹس ہیں یا آس پاس جتنے بھی اردو میڈیم کے اسکولس ہیں ان میں آپ ٹیچر ہوتے ہیں, وہ ظاہر ہے سائنس کے ٹیچر ہیں. تو تھوڑی بہت میتھمیٹکس آپ نے ضرور پڑھی ہوئی ہوگی, جو بھی سائنس کا ٹیچر ہے چاہے وہ بایولوجی کا ہی کیوں نہ ہو, اس نے اپنے ہائی اسکول میں یا الیون ٹویلتھ میں کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت میتھمیٹکس پڑھی ہے. تو انوائز جو انہوں نے رکھا ہے اس ورک شاپ کا, عملی کام کے ذریعے سائنس کی تدریس. تو خاص کر کے جو میتھمیٹکس میں لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ میتھمیٹکس میں کوئی لیب یا پریکٹیکل نہیں ہوتا ہے, وہ ہم زبردستی کریٹ کر دیتے ہیں لیکن ایز سچ نہیں ہوتا ہے. زبردستی ہم یو جی سی کو یا اپنی پڑھنے کی اتھارٹیز کو دکھانے کے لیے لیب قائم کر لیتے ہیں اور اوپر پڑھان چیزیں اس میں کرتے ہیں, لیکن ایز سچ لیب جو ہے میتھمیٹکس کا پارٹ نہیں. تو جب میتھمیٹکس کا پارٹ نہیں ہے لیب تو پھر میرا مطلب کیا ہے یہاں پہ؟ مقصد تو یہاں یہ عملی کام کے ذریعے سائنس کی تدریس. تو میتھمیٹکس کے علاوہ ہر جگہ پریکٹیکل دیکھیے لکھا ہوا, ہر جگہ پریکٹیکل میتھمیٹکس میں نہیں. تو ظاہر ہے مجھے آپ کو کوئی چیز ایسی بتانی ہے کہ جس سے ہم میتھمیٹکس کی ٹیچنگ کو آسان کر سکیں. عام طور سے یہ تصور لیا جاتا ہے کہ میتھمیٹکس کو ہم فیل کرنے کے لیے پڑھاتے ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. میتھمیٹکس کی ٹیچر چاہے پریشان ہو نہ ہو, اسٹوڈینٹ پریشان ہو نہ ہو, لیکن پیرنٹس سب سے زیادہ پریشان رہتے ہیں میتھمیٹکس سے. سب سے زیادہ انہیں خوف ہے کسی سبجیکٹ سے تو وہ میتھمیٹکس ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جو ہمارے اساتذہ ہیں اسکول لیول پہ یا جو پلس ٹو لیول پہ, کم از کم وہ لڑکوں کے دل سے وہ میتھمیٹکس کا جو خوف ہے وہ کس طرح سے دور کیا جا سکتا ہے. تو اسی خوف نکالنے کی خاطر یہ بہرحال میں نے لیکچر ترتیب دیا ہے اور کوشش کروں گا کہ آسان سے آسان زبان میں آپ کو بتا سکوں, لیکن بہرحال تھوڑی بہت انگریزی تو آنی ہے مگر اس کے چارہ نہیں ہے. کیونکہ سائنس دیکھیے میں بتاؤں کہ سائنس کی تعلیم کے لیے انگریزی کیوں ضروری ہے اور اس ادارے میں ہم یہ چیزیں کیوں اپناتے ہیں. یہ ادارہ دراصل اردو یونیورسٹی جو ہے اس لیے قائم کیا گیا کہ وہ بچے جو اردو میڈیم سے آتے ہیں انہوں نے ساری عمر دسویں کلاس تک گیارہویں بارہویں کلاس تک اردو میڈیم میں ساری چیزیں پڑھی ہوئی ہوتی ہیں, ایک دم سے اگر وہ یونیورسٹی میں آتے ہیں تو ساری چیزیں پھر انہیں انگریزی میں پڑھائی جاتی ہیں, تو ان کی سمجھ میں بالکل نہیں آتا کچھ بھی. تو یہ یونیورسٹی اس لیے قائم کی گئی کہ اردو میڈیم سے جو پڑھ کے لڑکے آئے وہ یہاں آہستہ آہستہ بتدریج اس مین اسٹریم میں آ جائیں جس میں ساری یونیورسٹیاں ہیں. تو اسی لیے شروع میں ہم انہیں اردو میں پڑھاتے ہیں, بعد میں جب یہ فائنل ایئر میں آئے ایم سی میں آئیں گے تب پھر پوری سچ مچ کی انگریزی ہی میں پڑھائی ہوتی ہے. اور کیوں ہوتی ہے اس کی وجہ ہے, دیکھیے میں قصہ سناتا ہوں آپ کو. یہ سن 1930 کی بات ہے کہ کسی صاحب نے کوئی جاپانی زبان میں پرچہ لکھا ہوا تھا, یا میرے ساتھ فصیح صاحب ہوتے ہیں کیمسٹری کے وہ ضرور اس کی تائید کریں گے, کہ جاپانی زبان میں کوئی پرچہ لکھا ہوا تھا, ریسرچ پیپر تھا, کسی شخص کو اس کی ضرورت پڑی تو اس نے جو ہے اس کو ٹرانسلیٹ کروایا. آج کل کی طرح نہیں تھا, گوگل پہ ڈالا اسے جن نے فوراً کے فوراً ٹرانسلیٹ کر دیا. میں دیکھیے نیٹ کو جن کہتا ہوں, جو آپ اس پہ لکھتے ہیں جھٹ سے حاضر کر دیتا وہ جن ہے پہلا, تو وہ جن تھا نہیں پہلے, تو ٹرانسلیٹ کرا رہا انہوں نے کسی ترکیب سے. جب ٹرانسلیٹ ہو گیا پیپر تو پتا چلا کہ بھائی یہ کام تو نوبل انعام کا حقدار ہے. بلا وجہ پچھلے 10 سال سے جاپانی زبان میں ایک فون میں پڑا ہوا تھا, اس سے پتا چلا کہ یہ سائنس کی زبان جو ہے وہ انگریزی ہی ہے. بھلے آپ اردو میں کچھ بھی کر لیں لیکن سائنس کی زبان انگریزی, تو انگریزی کا بڑا کام نہیں ہے. لیکن چونکہ مقصد یہاں دوسرا ہے, ہمیں خاص طرح کے لڑکوں کو اس مین اسٹریم میں لانا چاہ رہے ہیں, تو اس لیے اردو میں پڑھا رہے ہیں. کوئی خدا نہ خاصے انگریزی سے زبان سے ہمارے یہاں سائنس سے ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے کہ ہم اسے ختم کرنا چاہ رہے ہیں, ہم سائنس کو بڑھاوا دینا چاہ رہے ہیں تاکہ پہلے ہمارے بچے تیار ہو جائیں, اس طرح سے ان کا ذہن سازی ہو جائے اور پھر وہ مین اسٹریم میں آ کے اچھا کریں. تو وجہ یہ ہے, یہ سمجھ لیا کہ اردو والا نہیں کہ صرف کوئی مدرسوں کی ہے کوئی یونیورسٹی بنی ہے, ایسا نہیں ہے نا. اور دیکھیے اگر مدرسوں کی بنی بھی ہے
तो मैं भी उसका फेवर करता हूँ इस सेंस से कि आपने मदरसे में देखा होगा कि जो जो भी हजरात तैयार होते हैं वो हाफिज होते हैं, और किसी चीज का हिफ्ज करना आसान काम नहीं, इसका मतलब उनके पास दिमाग होता है तभी तो वो हिफ्ज करते हैं, उनके दिमाग में ये सलाहियत है कि वो हिफ्ज कर सकते हैं। आप डॉक्टरों को देखो, आपने मर्ज बताया नहीं, झट से वो दवा लिखना शुरू कर दी, वो भी एक तरह के हाफिज ही होते हैं। तो अगर मदरसे के लोगों को एमबीबीएस में किसी तरह से लाया जाए तो बहुत अच्छे डॉक्टर हो सकते हैं, क्योंकि उनके जहन में ये सलाहियत है कि वो चीजों को मेमोराइज कर सकते हैं। देखिए, मैं मैथमेटिक्स का स्टूडेंट हूँ और जो साइंस के तालिबे इल्म होते हैं वो इतने लंबी लंबी टेक्निकल टर्म्स मेडिकल के नहीं याद कर सकते, मेडिकल वालों को सब याद होती है जबानी, तो कहीं ना कहीं मेमोरी का काम है, तो मदरसे वाले मेमोरी को यूज करते हैं। तो मेरा मानना है कि वहां से अगर टैलेंट हम ले आए मिनिस्ट्री में तो क्या बोलाएंगे, तो वो मिनिस्ट्री में लाने के पहले हम उन्हें नर्सर करना पड़ेगा, यानी उनको वो जबान सिखानी पड़ेगी जो मिनिस्ट्री की है। तो आहिस्ता आहिस्ता उन्हें मिनिस्ट्री में लाते, तो मकसद ये है। तो इसलिए ये पता ही मत समझिएगा ना, जो हमारे किसी साथी ने कहा था इंफेरियोरिटी, कोई इंफेरियोरिटी नहीं है भाई, हम उन्हें हमारा मकसद दूसरा है, हम उस मकसद के तहत पढ़ा रहे हैं और ला रहे हैं, तो वो मकसद पेश नजर रखिए। और देखिए, ये भी बात दुरुस्त है, जो कुछ भी मैं आज इस मुकाम को पहुंचा हूं तो जाहिर है मेरे असातिज़ा की दानिशानी है, उन्होंने मेरे साथ कुछ अच्छे सलूक किए जिसकी वजह से मैं यहां तक पहुंचा, लेकिन साथ साथ मैंने कुछ चीजों को ऑब्जर्व किया और लोगों से सीखने की कोशिश की। तो एक हमारी फील्ड में एक बहुत बड़े प्रोफेसर होते थे, उनका इंतकाल हो गया तकरीबन 84 साल की उम्र के बाद उनका इंतकाल हुआ, तो वो उन्होंने बहुत पहले सन 74 में मैंने उनका कोई एक लेक्चर सुना था, सन 74 जाहिर है इनकी तरह किसी तरह जवान रहा होगा, अब तो नहीं रहा उतना हूं अब भी, लेकिन उतना नहीं है ना। तो उन्होंने एक तरकीब बताई थी, उन्होंने देखी जब भी आप किसी भी अपने स्टूडेंट को कोई मुश्किल कंसेप्ट समझाए साइंस का तो हमेशा उसकी मादरी जबान में समझाए। तो मैंने वो बात गिरे बांधी हुई है जब से अब तक, जब भी कोई मुश्किल कंसेप्ट होता है मैं हमेशा उसको उसकी मादरी जबान में समझाता हूँ, लेकिन फिर लिखा था अंग्रेजी में ही हूं और फिर उसको अंग्रेजी ही लिखा था, क्योंकि आज जबान जिस जबान से आप कंफर्टेबल हो उसी में तो समझेंगे, जिस जबान से आप कंफर्टेबल नहीं उससे कैसे समझेंगे। ठीक है, तो ये मेन मकसद सामने रखिए, बहरा शुरू करते हैं। मेरे खातिर मेरा सीना खोल दीजिए और मेरे लिए मेरा काम आसान बना दीजिए और मेरी जबान में जो ग्रह है उसे दूर कर दीजिए ताकि लोग मेरी बात समझ सके। आप ही की जात पाक है, जो कुछ इल्म आपने हमें दिया है इसके सिवा हम कुछ नहीं जानते, हकीकत में इल्म और हिकमत के मालिक तो सिर्फ अल्लाह ताला ही है। देखिए, जो मौजू मैंने चुना है आज के लिए वो ये होता है ट्रीटमेंट ऑफ रियल लाइफ प्रॉब्लम्स थ्रू एलिमेंट्री फंक्शंस। नाम से वापस हो ही गए अब तक, ये फिलहाल मेरे एफिलिएशंस हैं। जो पुरानी आयत आपने शुरू में देखी तो उन पुरानी आयत के हवाले से मैं इस इंस्टीट्यूट से मुंसलिक हूँ, क्योंकि मैं कुछ काम कुरान और साइंस के हवाले से भी करता हूँ। तो अगर ये लेक्चर मैंने किसी दूसरी जगह दे रहा है तो उसमें कुरान की आयतें नहीं होंगी, है ना, लेकिन आप सबको दे रहा है तो उसमें कुरान की आयतें शामिल है, हर जगह ये काम नहीं होता। देखते हैं, मकसद ये है कि मैथमेटिक्स को किस तरह से हम दिलचस्प बना सकते हैं ताकि लोगों को जो है उसमें ज्यादा से ज्यादा है और उससे फैसिनेट कोई ना कोई चीज उनकी समझ में आ जाए। तो उसका सही सीधा तरीका यह है कि जो रोजमर्रा की हमारी प्रॉब्लम्स है वो मसाइल जिनसे हम रोजाना दो चार होते हैं उन मसाइल को हम एलिमेंट्री फंक्शंस के जरिए किस तरह से बयान कर सकते हैं, किस तरह से हल कर सकते हैं। एलिमेंट्री फंक्शंस का मतलब फंक्शन एक कंसेप्ट है मैथमेटिक्स में, एलिमेंट्री फंक्शन का मतलब लीनियर फंक्शन, क्वाड्रेटिक फंक्शन, पॉलीनोमियल फंक्शन, आइडेंटिटी फंक्शन, इनवर्स फंक्शन, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, ये सारे फंक्शन या एक के कॉम्बिनेशन सब मिला के एलिमेंट्री फंक्शंस कहलाते हैं। तो आइए सबसे पहले देखेंगे फंक्शन हम कहते किसे हैं, ये फंक्शन का कंसेप्ट जो है तसव्वुर आया कहां से। देखिए, ब्लड प्रेशर को देखिए, ब्लड प्रेशर नंबर क्या होता है, ये एक शख्स है जो अपने ब्लड प्रेशर नपाने के डॉक्टर के पास आया हुआ है, तो डॉक्टर ने इसके ऊपर एक यहां से लपेटी हुई है कोई चीज और उसका एक जो है
पाइप जो है उसके कान तक आता है, स्टेथोस्कोप लगाया हुआ उसने, और वो जो है यहाँ पे एक औला लगा हुआ है जिससे वो इसका प्रेशर मेजर करेगा। तो इसके हाथ में एक चीज है जिससे वो दबाता है, दबाता है तो प्रेशर बढ़ जाता है इसका। तो यहाँ जो भी सुई है, आप तो मरकरी वाला होता तो मरकरी ऊपर चढ़ता है, यहाँ पे ये सुई है, तो ये सुई जो है आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाएगी जैसे जैसे प्रेशर होगा। तो जब ये पूरा प्रेशर हो जाएगा खांसी लेवल तक, सर्टेन लेवल तक, उसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता उसमें से हवा कम करेगा, यानी प्रेशर को कम करेगा। तो ये सुई जो है आहिस्ता आहिस्ता नीचे आना शुरू होगी। एक स्टेज ऐसी आएगी कि ये पल्स जो आपकी चल रही थी ये रुक जाएगी। जैसे जैसे सुई नीचे आएगी तो स्टेथोस्कोप लगाया हुआ है उसमें, पल्स यूं चलती है, तो ये यहाँ पे लगाता है इस जगह, यहाँ से पल्स की आसानी से समझ आएगी। तो ये पल्स जो है स्टेज ऐसी आएगी कि वहां पर रुक जाएगी, जिस जगह रुक जाए ये ऊपर वाला ब्लड प्रेशर, फिर प्रेशर रिलीज करेगा आहिस्ता आहिस्ता, तो पल्स फिर दोबारा चलना शुरू हो जाएंगे, ये नीचे वाला प्रेशर। तो एक ही वक्त में किसी भी पेशेंट की ब्लड प्रेशर की रीडिंग एक ही होगी, 120/80, ये यूनिट है, मिनिमम मिलीमीटर ऑफ मर्करी। तो ये एक्चुअली इसका है। तो देखिए ऊपर वाला जो है ये सिस्टोलिक कहलाता है, नीचे वाला डायस्टोलिक कहलाता है। दोनों की रीडिंग इस तरह से नापते हैं, 120/80 मिलीमीटर ऑफ मर्करी, ये यूनिट है ब्लड प्रेशर नापने का। तो किसी भी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, किसी भी एक पर्टिकुलर टाइम पे ब्लड प्रेशर की रीडिंग एक ही होगी। ऐसा नहीं होगा कि अभी नापा तो दो मुख्तलिफ रीडिंग आ गई, 130/80 और 120/80, ऐसा नहीं होगा, एक ही आएगी, 120/80, 130/90 और समथिंग लाइक दैट, है ना। तो एक वक्त में एक ही रीडिंग आएगी। तो एक एक टाइप की, वन वन टाइप की एसोसिएशन होगी या रिलेशनशिप होगा। अब अगर हम आगे टेबल देखें तो टेबल में मुख्तलिफ तरह के ब्लड प्रेशर दिए हुए हैं। अगले टेबल जो है नॉर्मल जो है 120/80, तो जाहिर है नॉर्मल जो है ये 30-35-40 तक होता है नॉर्मल। अब मेरा ब्लड प्रेशर नापेंगे तो मेरा यहाँ पे आएगा 130 और 90 के बीच में कहीं आएगा, ये मेरा नॉर्मल कहलाएगा। एज के साथ थोड़ा बहुत चेंज आता है ना। तो ये नहीं अब मैं 120/80 लेके बैठ जाऊँ तो फिर मेरा ब्लड प्रेशर गड़बड़ है नीचे, तो मुझे कुछ एहतियात करनी पड़ेगी। एज के साथ साथ बढ़ता तो उसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। साहब वो हमने पढ़ा था 120/80 होना चाहिए, तो अभी मरते वक्त तक थोड़ी होगा 120/80, ये नॉर्मल बंदे का होता है। तो हम मतलब एटलीस्ट मैं उस नॉर्मल स्टेज से आगे बढ़ चुका हूँ। तो बहरहाल अब ये मुख्तलिफ स्टेजेस हैं कि कितना होगा, लेकिन मकसद कहने का ये कि एक वक्त में आपके पास एक ही रीडिंग होगी, एक से ज्यादा रीडिंग नहीं होगी, तो ये वन वन रिलेशनशिप है। और देखिए और एग्जाम्पल देखिए, किसी मोटर कार में आप बैठते हैं, जैसे मोटर कार स्टार्ट करते हैं एक सर्टेन टाइम पे मोटर कार की स्पीड एक ही होती है। जैसे मालूम स्टार्ट किया आपने, 5 सेकंड के बाद 10 माइल पर आवर हो गई स्पीड, 10 सेकंड के बाद 30 माइल पर आवर, 15 के बाद 45 माइल पर आवर। तो एक वक्त में स्पीडोमीटर एक ही रीडिंग दिखाता, दो रीडिंग नहीं दिखा, है ना। तो ये भी वन वन एसोसिएशन होगी, आपस में करस्पॉन्डेंस होगी टाइम और स्पीड की। और देखिए हर शख्स के पास 10 उंगलियां होती है और हर उंगली का प्रिंट जो है अलग होता है, ठीक है। तो मेरी जो 10 उंगलियों का प्रिंट है वो आपकी 10 उंगलियों के प्रिंट से मुख्तलिफ होंगे। तो हर शख्स के फिंगरप्रिंट दूसरे के फिंगरप्रिंट से मुख्तलिफ होते हैं। तो एक शख्स के फिंगरप्रिंट एक जैसे, दूसरे शख्स के दूसरे जैसे, तो बंदे और फिंगरप्रिंट के बीच में एक रिलेशनशिप आ, ठीक है। ऐसे ही मान लीजिए कोई शख्स जो है धूप में खड़ा हुआ है, तो हर आदमी का एक ही साया होगा जो भी धूप में खड़ा होगा, दो साये नहीं होंगे। लेकिन आज आप देख रहे मैच वैच चल रहा है इंडिया का, वहां दो दो साये आ रहे हैं, चार चार आ रहे हैं, क्योंकि फिलहाल टाइम में खेला जा रहा है ना। तो उससे बहुत कंफ्यूज करें, उससे लगे आठ आ रहे, सनलाइट की बात हो रही है। अगर सूरज में आप देखें तो ये देखें सनलाइट में इस पर्सन है कॉन्शियस। एक और एग्जाम्पल है, विद ईच बायोलॉजिकल स्पेसीज देयर इज एसोसिएटेड ए टिपिकल नंबर ऑफ क्रोमोसोम। तो हर बायोलॉजिकल स्पेसीज के एक खास किस्म के मखसूस किस्म के क्रोमोसोम होते हैं जो कि दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं, है ना। तो ये भी वन वन टाइप के एसोसिएशन होगी। तो इसको अगर हम चाहें तो इस तरह से भी लिख सकते हैं कि फिंगरप्रिंट आर एसोसिएटेड विद ए पर्सन, पर्सन एसोसिएटेड विद ए शैडो, या स्पेशीज आर एसोसिएटेड विद क्रोमोसोम। ये और इसी तरह से मिलते जुलते जो एग्जाम्पल्स हैं, इससे हमारे पास कंसेप्ट फंक्शंस का तसव्वुर है। एक और एग्जाम्पल देखिए,
कि मान लिए हमने जो है एक ऑफिस स्पेस जो है किसी बिल्डिंग में किराए पे लेनी है, तो ऑफिस स्पेस जो मिलती है वो स्क्वायर फीट के हिसाब से मिलती है कि इतने स्क्वायर फीट इतने रुपए में मिलेगी, उसका किराया ही होगा। तो मान लीजिए हमारे पास कुछ इस तरह की एसोसिएशन है कि अगर हमें 1000 स्क्वायर फीट स्पेस चाहिए तो उसके लिए हमें मंथली रेंट 1800 रुपए देना होगा एंड सो ऑन। अगर 385 स्क्वायर फीट स्पेस चाहिए तो 630 रुपए हमें किराया देना। तो हर स्पेस के लिए एक यूनिक किराया है, ऐसा नहीं है कि 1000 स्क्वायर फीट के लिए हमें 1800 भी देने और 5000 भी देने, ऐसे नहीं। एक यूनिक ऑफिस स्पेस के लिए एक यूनिक किराया है, दो किराए नहीं देने, एक वक्त में एक ही किराया देना। तो फिर एक वन वन टाइप की रेस्पॉन्डेंस आ गई। एक और एग्जाम्पल देखिए, आजकल लोगों को बड़ा शौक है अपना पैसा इधर उधर फंसाने का, फंसाने को आजकल तो जहां लगाइए फंस ही जाता मिलता कहा, है ना। तो देखिए कोई आपने पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है किसी म्यूचुअल फंड में और उसने एक शर्त लगा दी कि आपको उसके बदले में एनुअल रिटर्न जो है एट द रेट ऑफ 12% मिलेगा, ठीक है। तो अब हमने हमारे पास थोड़ी बहुत मैथमेटिक्स आ गई, वो कैसे है कि हमने कहा कि ये एक सेट है, सेट क्या होगा, सेट इज ए कलेक्शन ऑफ वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो हमने एक सेट लिया जिसके अंदर वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट ये है कि ये इन्वेस्टमेंट है, और दूसरा सेट लिया भाई जो हमें रिटर्न के तौर पर आए, तो इसमें कुछ एलिमेंट्स है। तो अगर हमने 50,000 रुपए इन्वेस्ट किए तो एट द रेट ऑफ 12% वी आर गेटिंग बैक 6,000 एज ए एनुअल रिटर्न, ठीक है। तो अब इस एक हमने फार्मूला लगाया उसके अंदर कि अगर हम इतने रुपए इन्वेस्ट करेंगे तो 12% के हिसाब से हमें इतने पैसे वापस मिलेंगे। तो आप यहाँ पे देखो 50,000 में 6,000 रुपए मिल रहे हैं, दो नहीं मिल रहे, यानी 6,000 और 7,000 एक साथ नहीं मिले, एक ही यूनिक अमाउंट मिलेगा, जितना भी मिले वो एक यूनिक अमाउंट होगा। तो हमारे पास इन्वेस्टमेंट और एनुअल रिटर्न के बीच में एक करस्पॉन्डेंस आ गई। तो इस करस्पॉन्डेंस को हम इस तरह से लिख सकते हैं, देखिए हमने दो सेट लिए हुए थे पहले, एक सेट किया था एक्स, ये इसके एलिमेंट्स हो गए, ये 50,000 7,200 एंड सो ऑन, ये इसके एलिमेंट्स हो गए और ये वाई के एलिमेंट हो गए। तो हमारे पास दो सेट है, एक सेट एक्स है और दूसरा सेट वाई है। तो अगर हमने एक्स रुपया सेट एक्स में से लगाया, ठीक है, तो करस्पॉन्डिंग एनुअल यानी एक्स को हम कुछ वैल्यू देते रहे 12% पर हमें वाई की वैल्यू मिल जाएगी। तो जब भी हम एक्स को कोई वैल्यू देंगे हमारे पास हमेशा वाई की एक वैल्यू आएगी, दो नहीं आएगी। तो इस तरह से जब भी हो तो फंक्शन का तस्वीर सामने आता है कि x को हम अगर एक वैल्यू दें तो एक्जैक्टली y की वैल्यू है। तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई, इस इक्वेशन को हम प्लॉट कर सकते हैं, तो ये सिंपली स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है। तो हमारे पास दो सेट है, तो अब इन एग्जांपल से हम एक डेफिनेशन बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले देखिए कि ये x जो है x को हम अपनी मर्जी से वैल्यू दे रहे हैं, है ना, तो ये कह रहा है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। और इसको वैल्यू देने पे वाई आ रहा है तो वाई कह रहा है डिपेंडेंट वैल्यू। तो हमारे पास दो तरह के वेरिएबल हो गए, एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल और एक डिपेंडेंट वेरिएबल। तो बहरहाल अब इन सारी चीजों से हमारे पास क्या निकली, एक डेफिनेशन निकल के आई सामने कि हमारे पास दो सेट है, एक सेट है एक्स दूसरा सेट है वाई। तो इफ फॉर एवरी एलिमेंट ऑफ ए सेट एक्स देयर इज ए यूनिक एलिमेंट इन द सेट वाई, देन वी से दैट देयर इज ए फंक्शन। अगर x के हर एलिमेंट के लिए y में एक यूनिक एलिमेंट मौजूद है तब हम कहते हैं कि एक फंक्शन है सेट x से सेट y का। इस तरह से फंक्शन का कंसेप्ट दिखाया। तो एग्जांपल उसमें मैंने पहले आपको बताया x के हर एलिमेंट के लिए y के अंदर सिर्फ एक एलिमेंट मौजूद है तब वो फंक्शन कहलाएगा, अदरवाइज नहीं। इसको हम लिखते हैं इस तरह से, y इज अ फंक्शन ऑफ x, y इज इक्वल टू fx, तो y इज अ फंक्शन ऑफ x। अब आइए एग्जाम्पल देखते हैं कुछ। तो देखिए ये एक मैं साथ साथ आपको तरकीबें भी बताते जाऊंगा, न सिर्फ पढ़ाऊंगा, तो तरकीब ये है कि अच्छा पढ़ाने के लिए हमेशा जब भी कोई कंसेप्ट आप समझाएं बहुत आसान एग्जाम्पल लेकर समझाएं, बहुत ही आसान एग्जाम्पल लेकर, ताकि किसी तरह से समझ में आ जाए पहले, और जब समझ में आ जाए फिर मुश्किल से मुश्किल सवाल करें। होता ये कि हम पहले मुश्किल सवाल करते हैं ताकि कोर्स खत्म हो जाए किसी तरकीब से, नहीं, किताब के अलावा आसान सवाल ढूंढिए और उन सवाल के जरिए लड़की को कंसेप्ट समझाइए। एक मतलब कंसेप्ट समझ में आ गया तो फिर वो करता रहेगा, अपने मुश्किल सवाल भी कर लेगा। तो टेक दिस सिंपल एग्जांपल, दो सेट ले लिए मैंने, एक सेट x से एक y, x के एलिमेंट ये 16 8 3 एंड सो ऑन, y के एलिमेंट है 6 12 9 एंड 4। अब ये देखिए x के हर एलिमेंट के लिए y में एक एलिमेंट हो तो ये फंक्शन है,
लेकिन x का एक एलिमेंट 3 है जिसके लिए y में 2 है, तो ये फंक्शन है, तो ये करस्पोंडेंस जो है ये फंक्शन है। अब आइए दूसरा देखते हैं, पानी नहीं चाहिए भाई, पानी चाहिए होता तो घर में सब थोड़ी करता, पता नहीं देखिए हमें घर वाला अपना आदमी को अपनी चीजें खुद लाना चाहिए, मसला ये है ना। देखिए कहने का मतलब मेरा ये है कि इसमें तो नहीं जा हो सकता है, लिखियों में चश्मा आ गया। आपने आजकल देखा होगा जब आप किसी मॉल में जाते हैं तो जो भी प्रोडक्ट आप खरीदते हैं उस प्रोडक्ट पे लाइनें बनी होती हैं। हाँ बारकोड दैट्स वेरी फाइन, देखिए इस तरह की लाइनें बनी होती हैं, देखा है आपने, है ना। तो ये बारकोड कहलाता है। होता ये कि आपने छोटी मोटी दुकान में जाइए उसने जो करके पड़ा 4 रुपए 5 आने उसने दे, आपने कीमत दे दी, लेकिन किसी मॉल में जाइए तो कभी नहीं पड़ता कीमत, उसने ये कोड जो है किसी मशीन पर लगाया, टीटी की आवाज आई और सारी चीजें कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गई। तो इसमें होता क्या है कि जितनी ये लाइन है वर्टिकल लाइन, हर लाइन में एक इंफॉर्मेशन होती है, इसे हम बारकोड कहते हैं, जो एक मशीन पढ़ती है जो बारकोड रीडर कहलाती है। तो हर वर्टिकल लाइन में एक इंफॉर्मेशन होती है, मिसाल के तौर पर ये पहली इंफॉर्मेशन जो है वो उसकी प्राइस बताएगी, दूसरी इंफॉर्मेशन ये बताएगी कि इसके अंदर क्या क्या सामान मिला हुआ है, कंटेंट्स क्या है, तीसरी हो सकता है मैन्युफैक्चरर के बारे में बताया, एंड सो ऑन। तो एक लाइन की एक इंफॉर्मेशन, तो ये फंक्शन हो गया, ठीक है, एक चीज के लिए एक ही चीज एसोसिएटेड है, तो हर लाइन की एक इंफॉर्मेशन, तो ये जो है ये फंक्शन हो गया। फिर देखिए x स्क्वायर की होने कैलकुलेटर, कैलकुलेटर में एक्स स्क्वायर की देखिए और कोई भी आप वैल्यू रखिए x की, एक्स स्क्वायर की दबाइए, एक यूनिक नंबर आएगा, तो ये भी फंक्शन हो गया, ठीक है। आपने छोटा सा कैलकुलेटर लिया, छोटा मोटा एक्स स्क्वायर की इसमें मौजूद है, कोई नंबर एक्स स्क्वायर इंट्रोड्यूस किया, की दबाई, एक नंबर निकल के आ गया। तो जैसे ही आपने हमारा 2 दबाया, एक्स स्क्वायर की दबाई, 2 का स्क्वायर आ गया, तो 2 का स्क्वायर एक ही तो होगा, 2 थोड़ी आएंगे, 4 और 6 थोड़ी आएंगे, 4 ही आएगा, ठीक है, तो ये भी फंक्शन हो गया। अब देखते हैं जरा मेथड्स की लैंग्वेज को जरा कुछ लिख लेने से, कंसीडर सेट x हुज एलिमेंट्स आर लाइक दिस xy, x इज मदर एंड y इज चिल्ड्रन। तो एक मां के कई सारे बच्चे हो सकते हैं, ठीक है, एक मां के कई सारे बच्चे हो सकते हैं, तो ये फंक्शन है, दिस इज नॉट अ फंक्शन, है ना। एक के अगर एक ही होते तब होता फंक्शन, लेकिन एक मां के कई सारे हो सकते हैं ना, तो ये फंक्शन है। तो दूसरी एग्जांपल देखिए, x y, नाउ x इज अ चिल्ड्रन एंड y इज अ मदर, हर बच्चे की एक बर्थ मदर होती है, हां मासी नहीं, है ना, हर बच्चे की एक बर्थ मदर होती है, तो ईच चाइल्ड हैज गॉट वन बर्थ मदर, सो दिस इज अ यूनिक करस्पोंडेंस, सो दिस इज अ फंक्शन। तो इसका मतलब ये हुआ कि फंक्शन जो है करस्पोंडेंस है बिटवीन टू सेट्स, तो जाहिर है दो सेट्स हैं तो उनके कुछ नाम भी होने चाहिए, तो जितने एलिमेंट सेट एक्स में है वो सारे डोमेन कहलाते हैं और उनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट जितने वाई में है दूसरे सेट में उसे हम रेंज कहते हैं। डोमेन और रेंज रियल फंक्शन के हमेशा रियल नंबर्स होते हैं। तो ज्यादातर फंक्शन जो है हम इक्वेशंस के जरिए रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए ये इक्वेशन देते हैं सिंपल से, y = -4x + 11, ये इक्वेशन कंसीडर की हमने देखना चाहते हैं फंक्शन है या नहीं, x को कोई वैल्यू दे तो y की यूनिक वैल्यू आनी चाहिए, जो भी चाहे दे दीजिए, x को x = 1 लिखा तो y = 7 आ गया, तो x को जो भी वैल्यू देंगे y की हमेशा एक ही वैल्यू आएगी, तो ये इट इज अ फंक्शन। अब ऐसे लिखते हैं y square is equal to x, अब x is equal to 36 लिखा तो y की प्लस माइनस 6 आ गया, तो ये x की एक वैल्यू के लिए y की दो वैल्यू आ गए, तो ये फंक्शन नहीं है, इक्वेशन है कोई सी लेकिन ये फंक्शन नहीं है, इक्वेशन। अब देखिए कुछ इक्वेशंस में देखता हूं, x plus y equal to 1, तो y की वैल्यू निकाल दी, x को कोई भी वैल्यू दीजिए हमेशा y की वैल्यू एक ही आएगी, तो ये फंक्शन है। अब इसी से मिलती जुलती दूसरी क्वेश्चन देखिए, x square plus y square is equal to 1, y लिख सकते हैं 1 minus x square, x को एक वैल्यू दीजिए, y की दो वैल्यू आएंगी, तो ये फंक्शन है। एक और इक्वेशन लिखिए, x square plus y equal to 1,
तो y लिख सकते हैं 1 माइनस एक्स स्क्वायर, एक्स को कोई भी वैल्यू दिए y की एक ही वैल्यू आनी, तो ये फंक्शन फिर और इक्वेशन देखें x प्लस y स्क्वायर इज इक्वल टू 1, तो y इज इक्वल टू प्लस माइनस रूट 1 माइनस x, x को एक वैल्यू दी y की दो वैल्यू आनी, तो ये फंक्शन है। अब एक नजर जरा इन सारी इक्वेशन को एकदम देखिए, बजाय एनालाइज किए वो सारी इक्वेशन एकदम देखिए, तो मिलती जुलती सी लग रही है कुछ ना, एक नजर देखिए और रैंडमली तो ऐसा लगता है सब एक जैसी है, लेकिन है नहीं एक जैसी, इनमें से कुछ फंक्शन है कुछ फंक्शन है। तो हमें यहां से क्या चीज नजर आई सामने कि फंक्शन है तो हर एक्स के लिए एक वाई तब फंक्शन है, एक्स के लिए अगर वाई पे दो आ रहे हैं तो फंक्शन नहीं, ठीक है। एक्स क्या है, हमारी एक्स एक्सिस और वाई हमारी वाई एक्सिस पे वर्टिकल लाइन पे, ठीक है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन उसके परपेंडिकुलर वर्टिकल लाइन, ये हमारी एक्सिस हो गई, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। तो जो एक्स आ रहे हैं वो एक्स एक्सिस पे आएंगे, जो वाई आ रहे हैं वो वाई एक्सिस पे आएंगे। तो इसका मतलब है एक एक्स के लिए वाई पर एक ही जगह कट हो रहा है ग्राफ, मान लिया हम इक्वेशन के ग्राफ खींचे तो ग्राफ कैसे जो खिसके आ रहे हैं और इस तरह से आए, एक्स की एक वैल्यू के लिए वाई पर एक जगह कट हो रहा है, ठीक है, तब वो ग्राफ जो है फंक्शन का ग्राफ होगा। अगर एक से ज्यादा जगह पे वर्टिकल लाइन को कट कर रहा है ग्राफ, तब वो ग्राफ इक्वेशन का होगा फंक्शन का नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि एक्स के लिए एक ही वाई है तब तो फंक्शन है, एक्स के लिए एक से ज्यादा वाई आ रहे तो फंक्शन नहीं, ठीक है। तो वही हमने किया हुआ है, इससे हमारे पास एक वो आ गया टेस्ट आ गया जिसको हम कहते हैं वर्टिकल लाइन टेस्ट। सो इफ अ वर्टिकल लाइन टेस्ट, वर्टिकल लाइन इंटरसेक्ट ए ग्राफ इन मोर देन वन पॉइंट, देन द ग्राफ इज नॉट द ग्राफ ऑफ द फंक्शन, इट इज द ग्राफ ऑफ द इक्वेशन, ठीक है, समझ कुछ आई समझ में, कि एक्स एक्सिस पे एक्स के पॉइंट आ गए, वाई एक्सिस पे वाई पॉइंट आ गए, हर एक्स के लिए एक वाई होना चाहिए तब तो फंक्शन होगा, है ना। तो इसका ग्राफ कैसे, तो एक्स एक वैल्यू पे वाई पे एक जगह कट करे, वाई मीन्स वर्टिकल लाइन, वर्टिकल लाइन पे इला कट करे, एक्स की एक वैल्यू के लिए वाई पे दो जगह कट कर रहा है तो फिर वो फंक्शन नहीं है, ठीक है। तो हम ग्राफ के जरिए भी पता लगा सकते हैं कि फंक्शन है या नहीं, इसी को हम वर्टिकल लाइन टेस्ट करते हैं। कोई लाइन है, कुछ ग्राफ खींचे हुए हैं, तो ये ग्राफ नंबर वन जो है, ये ग्राफ नंबर वन ये फंक्शन है, बाकी ये एक दो तीन चार, दो तीन चार ये नहीं है, यहाँ पर ये फंक्शन नहीं है और ये फंक्शन है, क्योंकि ये वर्टिकल लाइन हमने ये ली हुई है, चाहे ये वाली वर्टिकल लाइन ले या ये वाली ले, लेकिन कट तो एक ही जगह कर रहा है, लेकिन ये यहाँ पे एक जगह कट कर रहा है, इस वर्टिकल लाइन को ले तो यहाँ पर भी एक जगह कट कर रहा है, तो अगर वर्टिकल लाइन पे एक जगह कट करे तो फंक्शन है, एक से ज्यादा करे तो फंक्शन नहीं, तो ग्राफ के जरिए भी हम पता लगा सकते हैं फंक्शन है या नहीं। ओके ऑलराइट, सो अब देखिए फंक्शन को समझने के लिए क्या है, कि फंक्शन को हम ये समझ सकते हैं कि कोई एक तसव्वुर कर सकते हैं कि ये कोई ऐसी मशीन है कि जिसमें एक तरफ से इनपुट डाले तो दूसरी तरफ आउटपुट आ जाए, आपने यहां से इनपुट डाला, ये कोई फंक्शन कोई एक मशीन है जिसमें बाहर जो है आउटपुट आ गया, ऐसी एक मशीन से आप बहुत अच्छी तरह से वापिस है जो कैलकुलेटर कहलाती है ना, कैलकुलेटर मान लिया अंडर रूट साइन यहाँ पे दिया हुआ है, आपने कोई भी नंबर लेके यहाँ पे नंबर सिक्स लिया, अंडर रूट का सिंबल दबाया, आउटपुट आ गया, ठीक है। तो ये एक्स जो है सिक्स हो गया, और मशीन क्या है, अंडर रूट साइन है, मशीन को दबाया आपने बटन, सिक्स का अंडर रूट निकल गया तो वो आउटपुट हो गया। तो फंक्शन कैन बी थॉट ऑफ एज ए मशीन। अब आइए जल्दी से मैं क्विक रिव्यू करता हूं फंक्शंस को जो हम आमतौर से पढ़ते हैं। सबसे पहले कांस्टेंट फंक्शन, कोई भी फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू के इज नोन एज द कांस्टेंट फंक्शन, और के जो है ये कांस्टेंट है, के का मतलब ये इसका ग्राफ ये कि यहां से यहां तक का ये डिस्टेंस जो है ये के है। फिर लीनियर फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू ए एक्स प्लस बी, ए इज नॉन जीरो, ए एंड बी आर रियल नंबर्स, तो इसका ग्राफ जो है स्ट्रेट लाइन होगा, ये ए और बी कॉन्स्टेंट है, ए और बी एक्जैक्टली मालूम हो तो हम एक्जैक्टली इनका ग्राफ कह सकते हैं, तो ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन समथिंग लाइक दिस। फिर वी हैव ए क्वाड्रेटिक फंक्शन, तो क्वाड्रेटिक फंक्शन इज डिफाइंड इन दिस वे दैट fx is equal to ax square plus bx plus c, where a, b, c are real numbers and a is not zero. a zero की नहीं लिया कि जैसे a equal to zero लेगी ये टर्म खत्म हो जाएगी, bx plus c हो जाएगा, linear function रह जाएगा, ठीक है? तो a is not zero. तो linear quadratic function का ग्राफ हमेशा parabola होता है। अब ये depend करता है कि parabola इधर खुला होगा या नीचे होगा, ये depend करता है a, b और c की values पर, ठीक है?
ठीक है, जैसी वैल्यूज होंगे वैसी हम इसका ग्राफ बना लेंगे. फिर आइडेंटिटी फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू एक्स, स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू एक्स, ना ये आइडेंटिटी फंक्शन कहलाता है. फिर रेसिप्रोकल फंक्शन वन अपॉन एक्स, ये हरा वाला पोर्शन जो है ये रेसिप्रोकल फंक्शन का ग्राफ है. इसको हम कभी कभी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला भी कहते हैं टेक्निकल जबान में, अदरवाइज इट इज सिंपली रेसिप्रोकल फंक्शन. देखिए मैं कोशिश पूरी करूंगा कि आपको आसान से आसान चीजें बताऊं, तो खास करके जैसे ये हमारे बच्चे मैथमेटिक्स वाले, इन्हें तो बड़ा आसान लग रहा हो, तो ये आपने चुपचाप बैठे है ना. लेकिन मकसद ये है कि सबको बताना है, तो जाहिर है ऐसी चीज समझाओ कि वो डरे ना मैथमेटिक्स से, उन्हें लगे हाँ भाई हम भी काश हम भी मैथमेटिक्स पढ़ते, तो वो वाली चीज होनी चाहिए ना. इसलिए मैं आसान आसान बता रहा हूँ, है ना. मुश्किल बताई थी उस दिन खूब सारा, जब टेक्निकल लेक्चर दिया था मुश्किल भी बताई थी. So square root function it is defined in this way, f x is equal to root x, under root x इस तरह से ग्राफ इसका बनेगा. अब यहाँ तक तो देखिए हमने एक स्टेप पे फंक्शन डिफाइन किया, हम फंक्शन को दो स्टेप में भी डिफाइन कर सकते हैं, टू स्टेप फॉर्मूले के जरिए. तो एक फॉर्मूला ये एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन, f x is equal to x when x is positive or zero, minus x when x is negative. तो इसका ग्राफ ये हुआ है, ये पॉजिटिव आ गया और ये जीरो आ गया, ये नेगेटिव आ गया. फिर है थ्री स्टेप फंक्शन, तीन स्टेप पे डिफाइन किया, इसको सिग्नल फंक्शन कहते हैं. पॉजिटिव के लिए y की वैल्यू 1, 0 के लिए y की वैल्यू 0, नेगेटिव के लिए y की वैल्यू -1. तो ये इसका ग्राफ हो गया, पॉजिटिव के लिए 1 ये आ गया, 0 आ गया, और ये नेगेटिव के लिए. तो इसको हम चूंकि सिग्नेचर चेंज हो रहा है तो वी कॉल इट एज अ सिग्नल फंक्शन. और फंक्शन यहां पर एक्सपोनेंशियल फंक्शन y = e to the power x, लॉगरिथमिक फंक्शन y = log of x. तो अभी दोनों फंक्शन में एक रिलेशनशिप है कि अगर आप यहां पर एक स्ट्रेट लाइन कहते हैं, स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन, तो ये दोनों दरअसल एक दूसरे की मिरर इमेज है. एक्सपोनेंशियल फंक्शन और लॉगरिथमिक फंक्शन ये मिरर इमेजेस होती है एक दूसरे की, या एक दूसरे के इनवर्स होते हैं. तो आप देखो ये ऊपर जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है ऊपर के ऐसे करके, और लॉग फंक्शन भी ऐसे आ रहा है, तो एक दूसरे की मिरर इमेजेस आती है. देन वी हैव ग्रेटर इंटीजर फंक्शन, एफ एक्स इज इक्वल टू स्क्वायर ब्रैकेट एक्स, where this is square bracket x denote the greatest integer less than or equal to x. मिसाल के तौर पर -2.8 जो है वो क्या denote करेगा? This will be equal to -3. क्यों? कि denote the greatest integer less than or equal to x. जो x से less than हो या बराबर हो. तो -3 जो है -2. less than है 3 से, -3 से. या 3.9 तो इससे कम जो है वो 3 है, and so on. तो अगर हम इसका graph खींचे तो graph इस तरह का आएगा. ये जो circle बने हुए ना, तो ये एग्जैक्टली वो पॉइंट छूटे हुए हैं, पूरे पूरे नंबर जो है वो छोड़ के जितनी लाइन खींची है वो उसका ग्राफ है. तो अगर हम इनको ऐसे मिला दें यूं करके ऐसे करके, तो एक तरह से सीढ़ियां बन जाती है. तो इसको हम कभी कभी स्टेप फंक्शन भी कहते हैं, ठीक है. तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हो गया. फिर उसके बाद एक और प्रश्न एलिमेंट्री फंक्शन की, जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन साइन कोसाइन टेन एंड सो ऑन. तो साइन का ग्राफ ये है, ये कोसाइन का ग्राफ, ये टेंजेंट का, ये कोटेंजेंट का, ये सेक का और ये कोसेक का, ठीक. तो मकसद ये है कि एक्चुअली जब तक के देखिए अमली काम के जरिए साइंस की तदरीस, तो अब अमली पोर्शन आता है, तब तो थ्योरी थी, ठीक है. तो अब हम देखते हैं कि मैथमेटिक्स में कौन सी अमली कर सकते हैं. तो मैथमेटिक्स में अमल यही है कि आप ये देखें कि इन सारी चीजें जो हम पढ़ते हैं इनका मसरफ कहाँ है, इनका कहीं प्रैक्टिकल यूज है या नहीं. अगर प्रैक्टिकल यूज है तब तो ये बहुत अच्छी चीज है, और सिर्फ फेल करने के लिए पढ़ा रहे हैं तो भाई मत पढ़ाए, है ना. तो मैं आपको वो बताऊंगा कि इसके यूज अदर देन मैथमेटिक्स कहां है, और जो रोजमर्रा के हमारे फेनोमेना है उनमें कहां है ना. मैथमेटिक्स के बगैर आज की दुनिया में बिल्कुल चारा नहीं है किसी का. अगर कोई ये कहे, इवन सोशल साइंटिस्ट भी कहे, मैं मिसाल दूंगा यहाँ पे सोशल साइंस की, अगर वो भी कहे कि बगैर मैथमेटिक्स के काम चला लेते तो बस वो काम चला लेंगे, लेकिन अच्छे सोशल साइंटिस्ट नहीं बन सकते बगैर मैथमेटिक्स के. इसलिए कह रहा है मैं मैथमेटिक्स का हूं, तो अपनी तारीफ में करूँ अपने सब्जेक्ट की, इसलिए आप खुद देखेंगे तो बगैर मैथमेटिक्स के गुजारा है नहीं. तो आइए देखते हैं स्टडी एप्लीकेशन लीनियर फंक्शन की, और वो एप्लीकेशन देखते हैं कि ब्रेन वेट और ह्यूमन वेट में क्या रिलेशनशिप है. तो ये ब्रेन है इंसान का, है ना. तो द वेट बी ऑफ ए ह्यूमन ब्रेन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स बॉडी वेट डब्ल्यू, दैट इज बी इज प्रोपोर्शनल टू डब्ल्यू. प्रोपोर्शनलिटी से साइन हटाइए, प्रोपोर्शनल कांस्टेंट लिखिए, b = k times v. तो ये लीनियर रिलेशनशिप है, ax + b, है ना. तो अब यहां पे वो जीरो है, ये वाला कांस्टेंट जीरो, तो ये v times kw. लेकिन ये नॉर्मल बंदे के लिए है,
ये जो डायरेक्ट रिलेशनशिप है प्रोपोर्शनलिटी की एक नॉर्मल बंदे के लिए, आप ये ना कहें कि कोई एक शख्स जिसका वजन 200 किलोग्राम है, जैसे वंस अपॉन अ टाइम अदनान सभी था, है ना, अब तो दुबला पतला हो गया, है ना, अब ये कहो कि अदनान सभी इतना मोटा था, उसका दिमाग भी बहुत होगा, ऐसा नहीं, ये नॉर्मल बंदों के लिए, ठीक है, तो उनके लिए है ये, नॉर्मल लोगों के लिए ये रिलेशनशिप है, अदरवाइज नहीं है। तो ये रिलेशनशिप हमारे पास आ गई, बी इज प्रोपोर्शनल टू डब्ल्यू, ब्रेन वेट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द बॉडी वेट। आइए जरा ब्रेन के बारे में कुछ चीजें देखते हैं ताकि कुछ दिलचस्पी पैदा हो, है ना, ये खाली इस मेथड से दिलचस्पी नहीं पैदा हो सकती, दूसरी चीजों से दिलचस्पी निकलती है। तो देखिए एवरेज वेट ऑफ ब्रेन फॉर एडल्ट्स, दिस इज 1.5 केजी या 3 पाउंड का होता है। एवरेज साइज ऑफ ब्रेन मेल 1260 cc, 1260 cc होता है मेल के, और फीमेल का होता है 1130 cc। जितने हमारे सवास है ना, कितने खुश हो रहे, ये सीधे दिखाएगा ताकि कोई जो ये हंसेंगे इनकी हंसी से किसी और बंदे की नींद खुल जाएगी कि पता नहीं कौन सा जोक सुनाया गया, तो ये सारे तमाशे इसलिए किए जाते हैं इस चीज में। तो आप देखिए बड़े खुश हो रहे हैं मेल, कहता हमारे दिमाग का साइज बढ़ा है, लेकिन दिमाग के साइज बड़े होने से कुछ नहीं होता है। असली चीज ये है, अभी बताता हूं कि दूसरे लोगों को भी खुश होने का मौका दीजिए। असली चीज क्या है कि दिमाग के अंदर जो है 10^10 न्यूरॉन्स होते हैं, जिनमें से 10^10 सिग्नल पास करते हैं 10^11-15 कनेक्शन के जरिए। तो अब इसे ऐसे समझिए कि अभी बकरीद आएगी कुछ दिनों बाद, है ना, जून जुलाई में आ जाएगी बकरीद, आप बकरीद को देखिए जब जबा करिएगा मक्का वगैरह, तो उसका ब्रेन निकाल लीजिएगा और उसको जरा ऑब्जर्व कीजिएगा, जब उसे आप ब्रेन निकालेंगे नन्ना मुन्ना सा होता है, उसे देखिए बहुत बारीक बकरे में आया, उसे ले लो भाई गाय का ले लो, यहाँ तो गाय की माओगी होगी, अपना तो निकाल के नहीं दे सकता नहीं, मैं बोले फोकस से मुझे आप ही सामने दिखाया, मैंने कहा यार यार खुले में गोश्त दिखता है, बोले ये वही वाला गोश्त है जो आपकी तरह ममनू है, तो कह रहा तो कह रहे मेरे मुझसे नहीं कि देखिए जब आप कुर्बानी करें तो दिमाग उसका निकाल के देखेंगे, तो आप देखेंगे कि उससे बहुत बारीक बारीक लाल रंग के रेशे होते हैं दिमाग के ऊपर, ये रेशे वही है पास थ्रू, ये कनेक्शन है 10^15 कनेक्शन। तो इंसान के दिमाग में इतने सारे कनेक्शन होते हैं, इन कनेक्शन में से 10^11 न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स वो सेल होते हैं दिमाग के अंदर जिसके अंदर इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, जैसे हमारे पास कंप्यूटर है उसमें चिप होती है थोड़ी सी, सारा डेटा स्टोर होता है, ऐसी दिमाग में जो सेल होते हैं जिनमें डेटा स्टोर होता है वो न्यूरॉन्स कहलाते हैं। तो उन न्यूरॉन्स की तादाद 10^11 होगी जिनमें से हमेशा आप इतने न्यूरॉन्स जो है वो एक्टिव कर सकता है एक शख्स का बच्चा है, और वो फिर सिग्नल पास करते हैं इतने कनेक्शन के जरिए। तो ये डिपेंड करता है, ज़हानत डिपेंड करती है उसके दिमाग के वजन के ऊपर नहीं, वो डिपेंड करती है कि आप कितने न्यूरॉन्स इस्तेमाल कर रहे हैं, तो जो इस्तेमाल न्यूरॉन्स ज्यादा करेगा वो ज़हीन होगा, वजन से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है जी। हमारे अंदर खास बात यह है कि हमने ये समझ रखा है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है या जैसे जैसे हम किसी आज़ा का इस्तेमाल करते हैं अपने, तो वो कमजोर होता जाता है। दिमाग के साथ ये सबसे अच्छी बात है कि आप उसका जितना इस्तेमाल करेंगे उतना ही वो बढ़ेगा, उतना ही शार्प होगा। तो हम ये गलत फहमी अपने उससे निकाल दें कि अगर हम दिमाग को इस्तेमाल करेंगे तो आज ये खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है ना। आप ज्यादा दौड़ भाग मत करो कि भाई घुटनों में दर्द होगा, लेकिन दिमाग का इस्तेमाल करो, दिमाग में दर्द नहीं होता, दिमाग और शार्प होगा। तो प्लीज ज़हानत जो इस पर डिपेंड करती है, साइज ऑलवेज डजंट मैटर, इसको याद रखिए। आइए दूसरा देखते हैं एप्लीकेशन, दूसरे यार ये घड़ी तो चला लेते इसमें तो 4:45 ही बज रहेंगे। नहीं ये कम से कम एक अच्छी बात है, 24 घंटे में 2 बढ़ता तो सही मौके पर आती है, ये अच्छी बात है इसकी सबसे। चलिए आइए देखते हैं कि लीनियर फंक्शन कैन बी यूज, लीनियर फंक्शन को हम यूज कर सकते हैं अगर किसी एक खास मखसूस हड्डी की हमें लेंथ मालूम है,
तो हम लीनियर फंक्शन के जरिए मेल या फीमेल की हाइट मालूम कर सकते हैं। अब वो मखसूस किस्म की हड्डी क्या होती है, वो हड्डी ये होती है कि कॉनी से लेके और यहाँ तक कंधे तक, इसको ह्यूमरस बोन कहते हैं, हंसी मजाक वाला ह्यूमर में ह्यूमरस बोन कहलाती है, यहाँ से कॉनी से लेके और कंधे तक जो बोन होती है उसको ह्यूमरस बोन कहते हैं। अगर इस लेंथ, इस बोन की हमें लेंथ मालूम है तो हम बंदे की या बंदी की हाइट मालूम कर सकते हैं। किस तरह से मालूम कर सकते हैं, वो फार्मूला ये है। देखिए कोई ये भी पूछ सकता है ये फार्मूला आया कहां से, फॉर्म मेजर वाले कहां से आ गया फार्मूला, तो उसके लिए मॉडलिंग होती है। हम डिफरेंशियल इक्वेशन, दिस इज ए स्ट्रेट लाइन, सेकंड ऑर्डर की जब हम डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करते हैं विद बाउंड्री कंडीशन तब हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन आती है। तो ये सिंपली स्ट्रेट लाइन है, लीनियर फंक्शन स्ट्रेट लाइन है। तो यहां मॉडलिंग की पढ़ाई भी हो रही, आसान चीजें बताई जा रही, मॉडलिंग जरा मुश्किल काम है वो कभी से। तो दरअसल ये सेकंड ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन है। तो एक्स अगर है लेंथ है यहां से यहां तक की, ये कॉनी से लेके और कंधे तक की, ह्यूमरस बोन की सेंटीमीटर में, तो मेल की हाइट इस फॉर्मूले के जरिए होगी, एम एक्स इज इक्वल टू 2.89 एक्स प्लस सी, तो ये हो गया ए एक्स बी, ए एक्स प्लस बी। ऐसी फीमेल के लिए ए एक्स प्लस बी, ये कॉन्स्टेंट ये कॉन्स्टेंट। तो अब मान लीजिए कहीं खुदाई में हमारे पास खुदाई हुई और वहां पर जरा 45 सेंटीमीटर की ह्यूमरस मिली, तो अब ये पता लगाना है कि अगर मेल की है तो उसकी हाइट कितनी होगी, फीमेल की है तो कितनी हाइट होगी। तो इस फॉर्मूले रख दे दोनों फार्मूलों में, मेल में रखा तो पता चला कि 200 मीटर का था, 200 सेंटीमीटर यानी 2 मीटर का मेल था और फीमेल थी तो 195.23 सेंटीमीटर। जाहिर है खुदाई में मिली है तो वन समय टाइम की होगी, उस जमाने में लोग कदावर होते थे, अब मुझे ऐसे छोटे छोटे रह गए। आइए देखें लीनियर फंक्शंस को हम न्यूट्रिशंस में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, न्यूट्रिशनल साइंस में भी। तो उसके लिए कुरान की आयत का हवाला दूंगा मैं, मकुलु वशरबु वला तुसरिफु इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुसरिफीन, और खाओ पियो और फजूल खर्ची मत करो, याद रखो अल्लाह फजूल खर्च करने वालों को पसंद नहीं करता। तो ये देखें इस आयत की रोशनी में कि हमने प्रोटीन लेनी है रोजाना, तो प्रोटीन का हमारा डेली इंटेक क्या होना चाहिए, किस हिसाब से होना चाहिए, कहीं इसमें मैथमेटिक्स लगती नहीं लगती, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है खाओ पियो जी भर के करो जो कुछ भी, बस बेजा खर्च मत करो, अल्लाह ताला बेजा खर्च करने वालों को पसंद नहीं करता। तो इसका मतलब जो सेट डाइट है हमको वो सेट डाइट लेनी है, वकुलू वशरबू खाओ पियो और बेजा खर्च से बचो, यानी शुरू जबरदस्ती नहीं ढूंढते रहना है, हर चीज उतनी लेनी जितनी हमें जरूरत है। तो जब उतनी लेनी जितनी हमें जरूरत है तो फिर हमने कहीं ना कहीं मैथमेटिक्स यूज करनी। तो उसके लिए देखिए एक हमने एग्जाम्पल ली कि इट इज नोन दैट 100 ग्राम ऑफ ड्राइड सोयाबीन कंटेन्स 35 ग्राम ऑफ प्रोटीन, 100 ग्राम सोयाबीन में सूखी हुई सोयाबीन में 35 ग्राम प्रोटीन होती है और 100 ग्राम दाल में मूंग की या मसूर की दाल में 26 ग्राम प्रोटीन होती है। एक एवरेज इंसान को रोजाना 70 ग्राम प्रोटीन चाहिए अपने रोजाना के फूड में। तो अगर मान लीजिए हमें इसी बंदे को 70 ग्राम प्रोटीन चाहिए सोयाबीन खा के और दाल खा के, तो बताइए कितनी दाल खाए और कितना सोयाबीन खाए ताकि वो टोटल 70 ग्राम हो जाए। ठीक है, तो बहुत आसान जवाब है, एक्स और वाई मान लिया कि एक्स सोयाबीन का अमाउंट है और वाई दाल का अमाउंट है, 100 ग्राम की यूनिट में मेजर किया गया है, तो प्रोटीन टेकिंग यहां लिखा हुआ है 35 ग्राम इंटू एक्स और दाल है 26 ग्राम इंटू वाई, पर डे चाहिए, टोटल अमाउंट 70 ग्राम है, तो 35 एक्स प्लस 26 वाई इज इक्वल टू 70, y की वैल्यू निकाल ली, तो y इज इक्वल टू ए एक्स प्लस बी, लीनियर फंक्शन आ गया। तो न्यूट्रिशनल साइंस में हम लीनियर फंक्शन को यूज कर सकते हैं। हमने देखा कि मैथमेटिक्स की एप्लीकेशन दूसरी जगह भी आ गई अदर देन मैथमेटिक्स। यहां मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको फिजिक्स की एग्जाम्पल एक भी नहीं बताऊँ, क्योंकि फिजिक्स में तो चार ही नहीं है बताया मैथमेटिक्स के, तो वहां तो सैकड़ों एग्जाम्पल है तो उसको तो बताना ही नहीं है। आइए देखें क्वाड्रेटिक फंक्शन। देखिए मैंने जान बुझ के कुरान की आयतें यहाँ कोट किए क्योंकि मुझे अंदाजा है कि आप लोग सभी लोग किसी ना किसी स्टेज पर कुरान पढ़ते हैं, तो जब कुरान पढ़ते हैं तो कोशिश की जाए कि कुरान को समझ के पढ़ा जाए। और मालूम सवेरे किसी शख्स ने बताया भी था कुछ इसी तरह की बात, तो मैं उसे फिर रिवाइज करता हूँ कि देखिए ये मेरे पास मोबाइल होता है, जाहिर है इधर से देखिए मैं कंपनी देख लो गया, ये मोबाइल है मेरे पास,
जैसे ही मेरा मोबाइल निकालो मैंने आपको बताया कि देखिए इसमें ये काम हो सकता है वो काम हो सकता है, तुमने दवा की चीजें बता दी कि घर बैठे बात कर लो, बाहर चले जाओ, फोटो भेज लो, इतने पिक्सल का उतने पिक्सल का, ये सारी चीजें मैंने बताई। जैसे ही मैं सारी चीजें बताता हूँ आप फोन पूछते हो किस कंपनी का है ना, ये सब क्वेश्चन आदमी फोन पूछता है किस कंपनी का, तो ये क्या चीज है, ये क्रिएशन है। क्रिएशन से आप जाते हैं कंपनी की तरफ, यानी क्रिएशन से क्रिएटर की तरफ आप जा रहे हैं, इज दैट राइट? ठीक है ना, हमारे चारों तरफ अल्लाह ताला की निशानियां फैली, हम कभी हमने कभी उन निशानियों पर गौर किया और गए क्रिएटर की तरफ कि किस कंपनी ने बनाया ये। इसलिए मैं देता रहा हूं ये एग्जांपल कि आप सोचें गौर करें। कुरान में सिर्फ यही जिक्र आया है बार बार, क्या तुम नहीं सोचते, क्या तुम हमारी निशानियों पर गौर नहीं करते, क्या तुम्हारे दिलों पर ताले पड़े हुए हैं, क्यों हम क्या सवाब हासिल करने के कुरान पढ़ते? देखिए माफ कीजिएगा, मेरे लेक्चर में दुनिया लगाने की राय बनाए होती है, एक काम ये भी होता है क्योंकि मेरी भी कहीं ना कहीं मैं भी किसी ना किसी को जवाब दे हूं। अगर अल्लाह ताला ने मुझे कोई इल्म दिया है और वो इल्म मैंने नहीं बताया तो मेरी पूछ होगी कि जब तुम्हें इस सलाहियत से नवाजा था तुमने क्यों नहीं बताया लोगों को, तो ये मैं भी जवाब दे रही हूँ, तो इसलिए मैं उस जवाब तक से बचने के लिए बताता हूँ सबको, है ना। इससे मेरा मकसद ये नहीं है कि आप बहुत हटन सजे में पड़ रहे, नहीं, सबसे पहले अच्छा इंसान बनिए, मेन चीज ये बेहतर ये कि सबसे पहले अच्छा इंसान बनिए, उसके बाद जैसे चाहे मजहब कर लीजिए या आपका अपना जाती मामला, मजहब बिल्कुल जाती मामला। मैं तो कुरान को एक किताब की तरह से देख रहा हूँ, साइंस के स्टूडेंट की तरह से, ठीक है। तो जब उसमें लिखा है क्या तो हमारे निशानियों को गौर नहीं करते, क्रिएशन से आप क्रिएटर की तरफ जाते हैं, तो इन आयतों से हम आपसे साइंस की तरफ आएंगे जब उन्हें समझेंगे। आखिर को हम सुबह शाम जो मैथमेटिक्स की किताब पढ़ते हैं, फिजिक्स की किताब पढ़ते हैं, इतनी मोटी मोटी इतनी समझ समझ के, तो इस 720 की किताब को नहीं पढ़ सकते समझ के, तो जो भी समझ है हमारी जैसी कुछ तो समझे। तो आइए देखते हैं इस आयत को पढ़ते हैं और देखते हैं कहां मैथमेटिक्स लग सकती है। देखिए अगर किसी के जज्बात को अगर ठेस लगे मेरी इन बातों से तो प्लीज मैं उसके लिए माफी चाहता हूँ। जरूरी नहीं कि हर शख्स इसी अंदाज में सोचे जिस अंदाज में मैं सोचता हूँ, ये जरूरी नहीं, ये मेरा अपना जाती ख्याल है कि इस तरह से हम इंटरप्रेट कर सकते हैं, जरूरी नहीं आप उसमें मुताबिक हो। तो मैं देखिए इस आयत को देखिए, अलम तरा इल्लल्लाह यसदु लहु मन फिस समावाति व मन फिल अर्दि والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس, और क्या तुमने नहीं देखा कि सजदे में है हर चीज, चाहे वो आसमानों में हो, जमीन में हो, सूरज, चांद, तारे, पहाड़, पेड़, जमीन पर रेंगने वाले जानवर, वकसीर मिन الناس, और अक्सर इंसान, सब इंसान नहीं है, अक्सर इंसान, हर चीज सजदे में है। कौन कौन सी, जितनी भी चीजें जो है आसमानों में, जमीन में, सूरज, चांद, तारे, कमर, चांद, नजूम, सितारे, जिबाल, पहाड़, शजर, पेड़, दबाव, जमीन पर रेंगने वाले कीड़े, और कसीर मिन अनास, यहां तक तो सारे के सारे लोग सजदे में पड़े, सारी चीजें सजदे में पड़ी, नास जो है इंसान जो है इनमें से अक्सर लोग जो है वो सजदे में है। तो सजदा क्या है, इट इज ए पार्ट ऑफ इबादत, इबादत का एक हिस्सा है। तो यहां लिखा हुआ है पेड़ जो है सजदे में पड़ा है, कभी आपने किसी पेड़ को सजदा करते देखा है, जैसे सजदा हम करते हैं नमाज में, देखा है कभी नहीं ना, किसी पेड़ को नहीं सजदा करते, पहाड़ को सजदा करते नहीं देखा हमने, नहीं देखा ना। तो इस सजदे से मुराद क्या है, मुराद इबादत है, यानी इबादत का मतलब अल्लाह ताला ने इन चीजों को जो काम असाइन किया है ये वही काम कर रहे हैं, उसके अलावा और कोई दूसरा काम नहीं कर रहा है। इंसान में अलबत्ता कुछ लोग हैं जो करते हैं बाकी नहीं करते, कसीरुन मिन अस्नास का यानी अक्सर इंसान जो है वो इबादतें करते हैं बाकी नहीं करते, लेकिन इन चीजें जो ये चीजें हैं यहां तक शजर, जमीन पर रेंगने वाले कीड़े, पहाड़ वगैरह वगैरह, ये सब इबादत करते सजदा करते हैं। तो सजदे का मतलब इबादत, इबादत का मतलब ये कि इनको जो काम असाइन किया गया है ये वही काम करते हैं। तो आप देखेंगे हम कहां यूज कर सकते हैं अपनी मैथमेटिक्स, इनमें से कौन सी जगह ऐसी जिसको हम कर सकते हैं। तो सबसे आसान जगह जो है वो पेड़ है, शजर। पेड़ों का काम क्या है कि हवा से नमी लेना, सूरज से रोशनी लेना, एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड लेना, हर चीज अपने अंदर अब्सॉर्ब करके ऑक्सीजन निकालना, ग्लूकोज बनाना और पानी छोड़ना, ये पेड़ों का काम, यही उनकी इबादत है, यही उनका सजदा है, ठीक है ना। तो उनकी इबादत यही है। तो अब हमने जब उनकी इबादत समझ ली तो इस अमल को सुबह रहमान ने भी यही बात कही मुख्तलिफ अंदाज से, तारे और पेड़ जो है सजदे में लगे हुए हैं, इबादत में लगे हुए हैं। तो देखिए पेड़ों का काम क्या है, वो है
जो अमल करते हैं उसे फोटोसिंथेसिस कहते हैं. फोटो का मतलब लाइट, सिंथेसिस का मतलब साथ साथ रखना. तो ये पेड़ ये काम करते हैं, सूरज से रोशनी ली, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर लिया एटमॉस्फेयर से, और इनको कन्वर्ट करके ये कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज बनाया और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं. ये काम होता है, इस अमल को जो है हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं. तो फोटोसिंथेसिस जो है देखिए ये कुछ इस तरह का अमल होता है, ठीक है. तो ये जो है पेड़ में खास बात होती है कि वो जितनी भी ये शुगर बनाते हैं यानी ग्लूकोज बनाते हैं, तो ये ग्लूकोज अपनी जड़ों में स्टोर करते रहते हैं और जिस हिस्से को पेड़ की जरूरत होती है उस हिस्से को जड़ें सप्लाई करती रहती हैं. अगर कभी आप गौर कीजिए तो आपने देखा होगा ये जो फलों के पेड़ होते हैं खास करके ये अमरूद वगैरह जो आजकल हर घर में होते हैं, वो देखिए जो आपके आस पास है. अब आप सेब देख रहे हैं कश्मीर थोड़ी चले जाओ, है ना, वो देखिए जो आपके आस पास पेड़ होते हैं, है ना. तो उन पेड़ों को देखिए जब फल पक रहे होते हैं तो जब बहुत ज्यादा पक जाते हैं तो वो गिर पड़ते हैं. अब देखो तो अमरूद लगे हो तो बिल्कुल पीले हो, पट से गिर रहा होगा, आपको कुछ नहीं करना पड़ता. तो उसमें क्या होता है कि ग्लूकोज एक्सिस में पहुंच जाता है और जब एक्सिस में पहुंच जाता है तो वो नीचे गिर जाते हैं. तो अब ये उन लोगों के लिए मुफीद नहीं है जो शुगर के मरीज है. बच्चे खा सकते हैं क्योंकि वो दोनों भाग के अभी बराबर कर लेंगे, समझो ग्लूकोज मैक्सिमम है. हाँ जब जवान खा लेंगे, लेकिन जो शुगर के मरीज है वो नहीं खा सकते. वैसे शुगर के मरीज को अमरूद बताते हैं कि अमरूद खा सकते हो, लेकिन मौला नहीं. तो अब ये देखिए पेड़ अपने शरीर से बांट रहा होता है, उसे पता है कि पत्तियों को इतना चाहिए, जड़ को इतना चाहिए, तने को. वो पेड़ कभी ये नहीं करता कि जड़े जो है सारा ग्लूकोज दबा के बैठ जाए कि हम तो नहीं देंगे तुम्हें, करते हैं. क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें बताया कि तुम्हारा काम ये है, तो वो तुम्हारी इबादत है, तो वो अपनी इबादत से जरा सा भी नहीं हटती. जो जुम्मे उनके काम दिया है वही काम करते हैं. तो दरअसल मुसलमान वो है, मुसलमान हम नहीं है. हमें तो जरा सी मुश्किल आती है हम फौरन दूसरा रास्ता अख्तियार करके निकल जाते हैं, ऐसा नहीं है. तो हम इबादत का मतलब ही यही है. तो देखिए मेरा तो ये तो बाई दफे बात हुई, अब देखिए करते क्या है. तो पेड़ों में जो अमल होता है उसमें वो कॉमन गैस कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, पानी लेते हैं, सनलाइट लेते हैं, और फिर उसके नतीजे में शुगर और ऑक्सीजन बनाते हैं. अभी देखिए फसी साहब ने सवेरे आपको बताया था ग्लूकोज लिखने का तरीका, है ना. तो होता क्या है, केमिकल रिएक्शन इसका क्या है कि 6 मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर प्लस लाइट एंड दे गिव राइज टू द ग्लूकोज ऑक्सीजन एंड वाटर. तो देखिए जितने मॉलिक्यूल उसने कार्बन डाइऑक्साइड के ऑब्जर्व किए हैं उतने ही ऑक्सीजन के छोड़े. तो इसीलिए पेड़ों को लगाने के लिए कहा जाता है कि जितनी वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं एटमॉस्फेयर से उतनी ही ऑक्सीजन छोड़ते, कम नहीं छोड़ते. तो पेड़ों को लगाना फायदेमंद होता है, एनवायरमेंट के लिए बहुत जरूरी है. तो लेकिन ये इन सारी चीजों में मैथमेटिक्स कहाँ है भाई, ये तो सारी चीजें दूसरी हो गई, उसकी हो गई. तो मैथमेटिक्स यहाँ आती है. देखिए द रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस आर ऑफ ए सर्टेन प्लांट डिपेंड्स अपॉन द इंटेंसिटी ऑफ एक्स intensity of light x according to this equation r is equal to 270x minus 90x square. तो यहाँ देखिए x square की term आ गई, इसका मतलब ये quadratic function. तो quadratic function के हमारे पास एक application आ गया. फिर वो ये equation आई कहाँ से, तो हमारे पास एक third degree की third order की differential equation हो, उसको जब हम solve करेंगे तो solution उसका parabolic form में आता. तो ये parabola ही है दरअसल. तो one can find the intensity that gives the maximum rate. तो मैक्सिमम मिनिमा की प्रॉब्लम हो गई. मैक्सिमम मिनिमा की प्रॉब्लम बहुत आसान है. हमने क्या करना होता है कि इसको एक बार डिफरेंशिएट करें, x डैश निकल आएगा, उसको जीरो के बराबर सब्स्टिट्यूट करें और सॉल्व कर लें. फिर सेकंड डेरिवेटिव निकालें, जो x की वैल्यू आई है वो सेकंड डेरिवेटिव में रख दें. अगर निगेटिव आया तो मैक्सिमम और पॉजिटिव आया तो मिनिमम. ये तरीका होता है मैक्सिमम मिनिमा निकालने का, कोई तरीका यहाँ अप्लाई क्या हुआ. तो उससे ये आगे आप जब आपके एक्स इक्वल टू 1.5 हो तो ये इंटेंसिटी जो है ये हमारे पास जो मैक्सिमम रेट जो है वहां पास आएगा अगर x इक्वल टू 1.5 है. तो एक क्वाड्रेटिक फंक्शन की एप्लीकेशन हो गई. अब आइए देखते हैं कि एक एप्लीकेशन जो है पॉलीनोमियल फंक्शन ऑफ डिग्री 3. तो थोड़ा सा आप ले सकते हैं थोड़ा. ओके 10 मिनट्स बहुत है. तो देखिए पॉलीनोमियल फंक्शन ऑफ डिग्री 3 इसको हम जो है कार्टन इंडस्ट्री में कैसे यूज करते हैं. तो अभी तक जो मैंने बताया आपको लीनियर फंक्शन बताया, लीनियर फंक्शन का मतलब ax + b
तो ए एक्स प्लस बी एक्स के पावर वन है, तो ये लीनियर ये पॉलीनोमियल फंक्शन और डिग्री वन हुआ। फिर हमने कहा एक क्वाड्रेटिक फंक्शन, क्वाड्रेटिक फंक्शन का होता ए एक्स स्क्वायर प्लस बी है ना, तो एक्स स्क्वायर पे पावर टू है, तो ये पॉलीनोमियल फंक्शन ऑफ डिग्री टू हो गया। अब ऐसी एक्स क्यूब की फॉर्म का कोई भी पॉलीनोमियल है तो उसकी एप्लीकेशन क्या होगी, तो देखिए उसकी एप्लीकेशन मैंने कार्टन इंडस्ट्री में ढूंढी है, और ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है जो आपको ये बताएगी कि अगर आपने अपने सोचने का नजरिया बदला है तो आप बड़े अच्छे काम कर सकते हो। ये 12th क्लास की किताब की एग्जांपल है, जो मैक्सिमा मिनिमा के चैप्टर है 12th क्लास में, वहां से मैंने एग्जाम्पल लिए, और देखिए किस तरह से इस एग्जाम्पल को हम कार्टन इंडस्ट्री में यूज कर सकते हैं। ये कहते हैं स्क्वायर पीस ऑफ कार्डबोर्ड विद अ साइड ऑफ 80 फीट इज टू बी मेड इनटू अ बॉक्स। स्क्वायर पीस है जिसकी एक साइड 18 फीट है, इसका हमने एक बकस बनाना है, बॉक्स बनाना है जिसके टॉप नहीं है। बाय कटिंग ए स्क्वायर फ्रॉम ईच कॉर्नर, हर साइड हर एज से हर कॉर्नर से हमने एक स्क्वायर काटना है और उनको फोल्ड करके एक बॉक्स बनाना है। तो जो स्क्वायर काटे उसकी साइड कितनी होनी चाहिए ताकि जो बॉक्स बने हमारे पास उसमें मैक्सिमम वॉल्यूम आए। तो इसको देखिए ऐसे समझिए, ये एक स्क्वायर पीस है, ये 18 फीट है, 18 से फिट दिया हुआ, हाँ 18 फीट है ये तो स्क्वायर है, तो सारी साइडें बराबर हो गई। अब हमने क्या करना है, हर कोने से एक स्क्वायर काटना है, हर कोने से एक स्क्वायर काटना है, तो ये एक स्क्वायर काट के, स्क्वायर काट के फिर इसे फोल्ड कर लिया। आवाज जा रही मेरी, एक ये फोल्ड कर लिया, देखिए ये जरूरी है, ये मदारी पढ़ना जो है जरूरी है, अगर उसको जो है बच्चे समझते नहीं है, यही हमारा प्रैक्टिकल, यही हम भी मस्त है। देखिए इसको स्क्वायर काटा मैंने यहाँ से, हर कोने से एक स्क्वायर काटा हर कोने से, और फिर इनको फोल्ड कर लिया, और फोल्ड करके एक बॉक्स बन गया ना, ठीक है, एक बॉक्स बन गया विदाउट टॉप। तो ये जो बॉक्स बना था, अब ये पता लगा है कि ये साइड कितनी काटी जाए भाई, ताकि ये मैक्सिमम वॉल्यूम हो सके, ठीक है। चूंकि जाहिर है 18 फीट का, तो 18 फीट का तो ये कमरा होगा, इतना बड़ा बनाना तो कार्टन इंडस्ट्री में ही काम आ रहा है इसको, है ना। तो पहले हम बॉक्स बगैर टॉप का तो बना लें, टॉप बाद में बना लेंगे इसी तरकीब से, ठीक है। तो अब आप देखिए, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस ये सिर्फ नजरिए की बात है, 12वीं क्लास में मैक्सिमम मिनिमा की एग्जाम्पल है, ये मैक्सिमम मिनिमा कैसे निकालते हैं उसकी एग्जाम्पल है, मैंने उस एग्जाम्पल को इसमें टर्न कर दिया है। तो देखिए क्या होता है इसमें, कि हमने साइड ली थी, ये पूरा का पूरी लेंथ जो थी 18 फीट थी, एक इधर से काटा, हर साइड से हर कॉर्नर से काटा हुआ है हम, तो मान लो वो x है, तो इस साइड से काटा x, इस साइड से काटा x, 2x हो गया, 18 में से 2x हो गया, तो ठीक है, एक साइड हो गई उसकी बॉक्स की 18 माइनस 2x लेंथ ब्रेथ इनटू हाइट x है, इन सबको मल्टीप्लाई किया x टू दी पावर 3 आ गया, पॉलीनोमियल फंक्शन ऑफ डिग्री 3। अब ये सिंपली मैक्सिमम मिनिमा की प्रॉब्लम है, इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकालिए, रूट निकालिए x के, सेकंड डेरिवेटिव निकालिए, x की वैल्यू रखती है, x की जिस वैल्यू के लिए सेकंड डेरिवेटिव नेगेटिव हो वो मैक्सिमा हो गया, अगर पॉजिटिव है तो मिनिमा हो गया। तो हमें ये आंसर आया कि 3 फीट अगर हम काट लें तो मैक्सिमम वॉल्यूम आएगा, वो मैक्सिमम वॉल्यूम होगा 43 क्यूबिक फीट, ठीक है। तो ये कार्टन इंडस्ट्री में यूज हो गया। ओके, अभी मुझे काफी 10 मिनट है, मेरे साथ यही बड़ी खराबी है कि मुझे वक्त हमेशा कम पड़ जाता है। ईमान वालो, अगर कोई फासिक यानी झूठ, कोई झूठ बोलने वाला बंदा, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम नादानी से कुछ लोगों को नुकसान पहुंचा बैठो और फिर अपने किए पर पछताओ, ठीक है। अगर कोई शख्स आपके पास कोई बात लेके आ रहा है तो पहले तहकीक कर लो, भाई सही है गलत है, उसके बाद फिर आगे करने लगो। अगर ऐसी जाने मुझसे कन्वे कर दिया तो हो सकता है बाद में आपको प्रॉब्लम आए, ये कहा गया है।
तो अफवाह में भी तो यही होता है कि मान लीजिए मैं बाजार गया हुआ था, मैंने वहां किसी दुकान पर खड़े होकर सुना कि वहां किसी का नौकर जो था वो कह रहा था कि साहब वो हैदराबाद के फलाने इलाके में 10 बंदे जो है मारे गए किसी चाकू मार के। मैंने सुना वो भी किसी और जरिए से, वो आके मैंने इनसे कहा कि यार ऐसे ऐसा सुना नहीं, उन्होंने उनसे कह दिया, उन्होंने सबने कह दिया बगैर वेरीफाई किए हुए, तो नतीजा क्या हुआ, सब में उल्टी सीधी बातें फैल गई, पता नहीं क्या चक्कर है ना। तो आनंद फानंद में ये चीज फैल गई, तो इसी को हम अफवाह कहते हैं। तो इसी के लिए कुरान में आया कि पहले खबर की तस्दीक कर लो फिर आगे बढ़ो, झूठी मूठी खबरें नहीं फैलानी, आगे बढ़ाओ क्योंकि उससे नुकसान होता है, ठीक है। तो अब इस स्प्रेड ऑफ रूमर को हम मैथमेटिकली, क्योंकि एक सोशल साइंस की प्रॉब्लम है, मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम तो नहीं है, हम सोशल साइंस की प्रॉब्लम को हम मैथमेटिक्स में कन्वर्ट करते हैं। तो देखिए खफा मत होइएगा, देखिए आमतौर से इस तरह से फैलती है रूमर, चुपचाप आके कान में कहा जाता है कुसर कुसर करके और फिर वो आगे बढ़ा देते हैं, और असली जो है वो दूसरे लोगों से माजर, असली तस्वीर जो है वो ये है। तो मैं तब आप देखिए कि प्रॉब्लम हमारे पास है क्या। प्रॉब्लम ये है कि इस एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूँ, न्यूमेरिकल एग्जाम्पल के जरिए, ए ग्रुप ऑफ 400 पीपल, पेरेंट्स रिलेटिव एंड फ्रेंड्स आर वेटिंग एट न्यू दिल्ली एयरपोर्ट। 400 बंदे हैं, उनमें पेरेंट्स भी हैं, रिश्तेदार भी हैं और दोस्त भी हैं, न्यू दिल्ली के हवाई अड्डे पर इंतजार कर रहे हैं अपने बच्चों का जो साउथ अमेरिका गए हुए थे घूमने फिरने के लिए और साल भर बाद वहां से लौट रहे हैं। द वेदर इज बैड, मौसम खराब है, प्लेन इज लेट, अब जरा प्रोग्राम शुरू हुआ है ना, वेदर इज बैड, मौसम खराब है और जहाज भी लेट है। एक पर्टिकुलर पेरेंट थॉट सोचा उसने, किसी पेरेंट ने मालूम नहीं उसे खबर दिया, उसने सोचा दैट ही हैड हर्ड दैट द रेडियो ऑफ द प्लेन हैज गॉन आउट ऑफ ऑर्डर। उसने सोचा यार मैंने कहीं से सुना है कि रेडियो का जो जहाज का रेडियो वो भी गड़बड़ा है, तो अब देखिए आइडियल सिचुएशन आ गई, मौसम खराब है, प्लेन लेट है और जहाज का रेडियो भी खराब है। उसने ये खबर आगे बढ़ा दी, उसने दूसरे वाले उससे आगे, तीसरे वाले उससे आगे, आनंद फानंद में सब जगह फैल गई। तो अब यही तो आपको हो गया, आपने बगैर तहकीक किए हुए एक बात फैला थी मार्केट है ना। तो अब ये किस तरह से स्प्रेड होती है, यही रूमर, ये रूमर किस तरह से स्प्रेड होती है, तो सोशल साइंस की प्रॉब्लम है। तो उन्होंने इस प्रॉब्लम को स्टडी किया और देखा कि ए रूमर टेंड्स टू स्प्रेड एट अ रेट व्हिच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द नंबर एक्स हु हर्ड इट टू द नंबर पी माइनस एक्स हु हैव नॉट हर्ड इट, वेयर पी इज द टोटल पॉपुलेशन। तो हमारे इसमें पी जो है 400 है, तो एक्चुअली हमको ये इक्वेशन सॉल्व करनी है, dx का फर्स्ट ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करनी है। यानी इनिशियली एक बंदे को मालूम था 400 हमारी टोटल पॉपुलेशन है, 400 माइनस एक्स में नहीं सुना तो हमने ये डिफरेंशियल इक्वेशन लगा ली, अब हमें इसको सॉल्व करना है। तो जो लोग मैथमेटिक्स वाले हैं बहुत जबानी इक्वेशन है, इसको जबानी सॉल्व कर सकते हैं हम, तो इस इक्वेशन को हमने एक्स के लिए सॉल्व करना है, फिर बताना है कि कितने लोगों ने 5 मिनट के बाद सुना, कितने लोगों ने 20 मिनट के बाद, और कितनी देर में सब लोगों को पता चल गया। तो जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो जवाब इसका ही आता है x is equal to 400 divided by distance to e to the power something, तो ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन आ गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो रूमर है ये एक्सपोनेंशियली ग्रो करती है, बिल्कुल एक्सपोनेंशियल का आनंद फानंद में सब जगह एक्सपोनेंशियल फंक्शन याद याद है ऊपर की तरफ जाता है, तो आनंद फानंद में फैलती है। तो इसीलिए मैंने क्या कहा कुरान में, क्या अगर कोई खबर को आप लेके आए पहले तस्दीक कर लो बाद में आगे बढ़ाओ, वरना ऐसा रहो कि नादानी में तुम कुछ कर बैठो और बाद में बस पाओ, ठीक है। तो ये वाली रूमर तो ठीक है कि मैंने कहा भाई यार ये बंदा फर्स्ट पास होगा पकड़ देखे हुए, मैंने कह दिया अब ये खबर फैला दो अच्छी बात है, कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन बुरी खबर तो फैलाने से पहले जरा आदमी को वेरिफिकेशन कर लेना चाहिए। हालांकि इसमें भी ये है कि अगर बाद में जब इसे पता चलाया कि मैं तो 3rd डिवीजन पास हो तो इसे अफसोस होगा, लेकिन एहतियात बढ़ते हैं। देखिए टाइम की कमी है तो मैं बहुत सारी चीजें छोड़ूंगा और फिर कभी मौका मिलेगा तो इंशाल्लाह मैदान में आऊंगा। एक जो एग्जाम्पल और करता हूँ, जैसे pH वैल्यू है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन की आपको बता दी, एक आप लॉगरिथम भी बताऊंगा एंड देन आई ट्राई टू फिनिश। तो लॉगरिथमिक फंक्शन की जो एप्लीकेशन है, ये pH वैल्यू हमारे केमिस्ट्री के प्रोफेसर बैठे हुए यहाँ पर, ये मुझसे आप बेहतर जानते हैं pH वैल्यू क्या होती है। तो दरअसल देखिए कोई भी सॉल्यूशन हो, ये सॉल्यूशन है पानी जो सॉल्यूशन है, कोई भी सॉल्यूशन हो वो एसिडिक है या बेसिक है, इसको मेजर करने के लिए कोई स्केल होना चाहिए,
वही स्किल पीएच वैल्यू कहलाता है ना। यानी कोई भी सॉल्यूशन कितना एसिडिक है, कितना बेसिक है नेचर में, उसको मेजर करने के लिए जो स्केल है वो पीएच वैल्यू कहलाता है। पीएच वैल्यू का मतलब क्या होता है बताऊंगा, ठीक है। पानी का एट नॉर्मल टेम्परेचर जो पीएच वैल्यू होती है वो 7 होती है प्योर वाटर की। तो 7 को हमने स्टैंडर्ड माना हुआ है। 7 के लेफ्ट पे जितने होंगे वो सब एसिडिक होंगे नेचर में, और 7 के राइट पे जितने नंबर आएंगे वो बेसिक होंगे नेचर में। तो 7 जो है, यानी हम तो मैथमेटिक्स वाले 0 से शुरू करते हैं, लेकिन जाहिर है मैथमेटिक्स के उस पर नक्शकदम पे थोड़ी चलना है हर शख्स को। उन्होंने अपना स्केल बनाया हुआ, उनका 7 है, तो 7 को उल्टे हाथ पे एसिडिक, सीधे हाथ पे बेसिक। तो 7 जो है प्योर वाटर है, न्यूट्रल है, ठीक है। पीएच वैल्यू का मतलब होता है हाइड्रो कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन हाइड्रोनियम आयन, ओके, ये कहलाता है पीएच वैल्यू। तो ठीक है, इसकी एप्लीकेशन देखिए कहां कहां है, मेडिसिन, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फूड साइंसेज, एनवायरमेंटल साइंसेज, ओशनोग्राफी एंड मेनी अदर फील्ड्स। अब देखिए इस फिनोमेना की जो लॉगरिथमिक फंक्शन के जरिए डिफाइन किया था, इसकी यहां इन सारी ब्रांचेस में एप्लीकेशंस हैं। तो देखिए कैसे डिफाइन करते हैं। तो पीएच वैल्यू ऑफ ए सॉल्यूशन इज डिफाइंड एज द नेगेटिव लॉगरिथम ऑफ इट्स हाइड्रोनियम आयन कंसंट्रेशन। तो लिखा है H3O+, H3O+ मींस कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोनियम आयन, H3 हाइड्रोनियम और H3O हाइड्रो प्लस साइन मींस आयन। तो इनका जो कंसंट्रेशन होगा उसका माइनस लॉग बेस 10 दैट विल बी डिफाइंड एज द पीएच वैल्यू, ओके। तो अब हम ये बड़ी आसानी से किसी भी लिक्विड का निकाल सकते हैं, तो निकालने का वक्त तो नहीं है फिलहाल, लेकिन दूसरी बात बता सकते हैं हम आपको। देखिए ये वाटर है हमारा, वाटर का तो पीएच वैल्यू 7 हो गया। अब कुछ वीकली एसिडिक 7 और 4, और 7 और 4 के बीच में वीकली, 4 और 2 के बीच में मॉडरेटली एसिडिक, और 2 से 8 जितने वो स्ट्रॉन्गली एसिडिक, फिर 7 और 10 के बीच में वीकली बेसिक, फिर मॉडरेटली बेसिक, फिर 12 के बाद स्ट्रॉन्गली बेसिक। तो देखिए विनेगर सिरका 3 एसिडिक हो गया, बियर 4.2 एसिडिक, ऑरेंजेस एप्पल जूस 3-4 के बीच में ऑरेंजेस है, एप्पल जूस 3.5 एसिडिक, बनाना 4.5-4.7 एसिडिक, पालक 5.1-5.7 एसिडिक, सी वाटर 8.15-15 ये बेसिक हो गया, एग 7.8 बेसिक, ब्लड 7.4 एंड सो ऑन, ठीक है। तो यहाँ देखिएगा जितना भी हम खाने की चीजें जो यहाँ लिस्ट की है, ज्यादातर खाने की चीजें एसिडिक होती हैं नेचर में, ज्यादातर मोस्ट ऑफ द फूड दैट वी ईट एसिडिक इन नेचर, ज्यादातर खाना जो हम खाते हैं वो एसिडिक होता है नेचर में, ठीक है। किसी दावत में जाते हैं यहाँ तक खाते आके, और हर शख्स करता है, मैं भी खाता था किसी जमाने, अब तो नहीं खा सकता मजबूरी, यहाँ तक खा करता है, और फिर घर आके कहता है कि यार एसिडिटी हो, कहता है ना, आप देखिए क्यों होती है। सारा खाना जो आपने खाया एसिडिक है नेचर में, पालक तक दूध तक एसिडिक है, केले भी और ये सब एसिडिक है नेचर में, ये सारा खाना हवा खा क्या है, जिस जगह ये खाने जा रहा है वहां पर भी एसिड है, और वो एसिड इतना स्ट्रांग होता है कि अगर आप उसे निकाल कर अपनी खाद में डालने खाद बन जाता है, इतना एसिडिक हो, इतना हाई एसिडिक होता है, बहुत तेज होता है। तो आप सारा खाना अब देखिए, तो आप खास बात देखिए, वो एसिड आप यहां निकाल लें फौरन चल जा रही खाद, और वो एसिड वहां मेदे में कुछ नहीं, मेदे का बिगाड़ा। तो ये नैनो टेक्नोलॉजी की एक एग्जाम्पल है जो नेचर ने हमें प्रोवाइड की है। नैनो टेक्नोलॉजी में यही होता है कि आपने एल्यूमिनियम की चीज बनाई, उस पर स्टील का कुचारा फेर दिया, उसमें स्टील की स्ट्रेंथ आ गई, जो स्टील की आप कलाई करते हो उस पर वो नैनो स्केल पर ही होती है, यही नैनो टेक्नोलॉजी की दरियाफ्त है। इसीलिए सारा नैनो टेक्नोलॉजी का खर्च कर रही बात सरकार, हर सरकार खर्च कर रही है। तो नैनो टेक्नोलॉजी की एग्जाम्पल है कि इतना बारीक होता है, आप देखो ना जब अभी देखना जो पेट आप दूसरे लोगों को देते हो खुद नहीं पकाते है ना, उसको देना कितना बारीक सा पेट होता है, उस पेट के अंदर वो एसिड घुसा हुआ है कि आप उसे निकालो तो चल जाएगा है ना, तो यकीन वो इतनी मजबूती है उसके अंदर। खैर तो उसी एसिड में आप और एसिड डाल लें और फिर कह रहे हैं एसिडिटी नहीं हो गई। तो हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि हमें अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहे पे चलना है। उनका कहना है जब भी आप खाना खाएं 3 हिस्से करें आप लेना दे, एक हिस्से में खाना, दूसरे हिस्से में पानी, तीसरा हिस्सा इन दोनों को मिक्स करने के लिए, इंशाल्लाह कभी एसिडिटी नहीं होगी है ना। लेकिन गहरा मुफ्त खाना कैसे बुरा लगता है, साल में एक बार हो भी जाए तो क्या फर्क पड़ना। तो जब एसिडिटी हो जाती है फिर क्या करते हैं हम, डाइजिन जेल लेते हैं है ना। डाइजिन जेल जो है वो एक्चुअली बेसिक होता है नेचर में, फिर वो दोनों मिला करके आपके हालात दुरुस्त करते हैं। तो हमें ये नौबत ही क्यों आए,
वो खाना चुरा लाए या मांग लाए घर आके फिर दो दो किस्तों में खाने जो खाना इतना अच्छा लगा, एसिडिटी से बचे, क्योंकि अगर एक बार तक खुदा ना खास्ते आप एसिडिटी के मरीज हो गए तो फिर सारी उम्र प्रॉब्लम रहती है। तो मरीज रहो, कभी कभार वन से आपने खा लिया बात अलग है। एनीवे तो बहरहाल फिर यहाँ पे वही आया कि वकुलु वशरबू वला तुसरफू इन्नहू ला युहिब्बुल मुसरफून, खाओ पियो लेकिन बेजा खर्च करने से बचो, अल्लाह ताला बेजा खर्च करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। तो देखिए ये स्केल है, यहाँ तो सेवन हो गया, ये तो वाटर हो गया हमारा, ये देखिए मिल्क है ना, अंडे की जर्दी, ये भी एसिडिक होती है लेकिन सफेदी मिला के बेसिक होती है, जर्दी जो है एसिडिक होती है नेचर में। कॉफी, बियर, ऑरेंज जूस, सिरका और ये पेप्सी टाइप की जितनी भी बेवरेजेस होती है ये सब हाईली एसिडिक होती है। लेकिन हमने एक फैशन बनाया हुआ है, मैं मनाया बड़ी सी बोतल मना ली पेप्सी की, सेवन अप की, इसकी उसकी है ना, जबकि सबसे ज्यादा एसिडिक होती है नेचर में। तो प्लीज अवॉइड करें, मैं किसी कंपनी के फेवर एंटी नहीं हूँ, मैं आपकी सेहत के लिए बता रहा हूँ, मैंने कभी नहीं यूज करता हूँ, नेवर। उसके बजाय फल खा लूंगा, फल खाने का अपनी बोतल जूस पी लूंगा, लेकिन उसे अवॉइड करें इसलिए क्योंकि प्योर आप देखो ना कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, उसके 3 और 2 के बीच में हाईली एसिडिक है ये, उस हाईली एसिडिक में आप मजीद एसिड में डाल लो चीजें तो एसिडिटी होनी होगी। इसीलिए ये सारे फास्ट फूड जो है नुकसान पहुंचाते हैं, फास्ट फूड में आप ये पिज्जे चीजें खाते हो, फिर पेप्सी पीते हो, सब नुकसान करते हैं, इसीलिए करते हैं। तो इन खानों से हमें बचना है, जाहिर हमारा मजहब भी यही कहता है और बहरहाल हल्की फुल्की सी मैथमेटिक्स भी यही बता रही है आपको कि हमें हेल्थ के प्रति कॉन्शियस रहना है। बहरहाल एक एग्जाम्पल मैंने जैसे आपसे कहा था, एक और बताऊंगा उसके बाद अल्लाह कर सकता, क्योंकि टाइम जाहिर है मेरे पास किसी और ने भी बोलना है। एक एग्जाम्पल बताऊंगा, अभी मैंने देखिए एक्सपोनेंशियल की बता दी, लॉगरिथमिक की बता दी, अब एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बताता हूँ और उसके बाद खत्म करता हूँ। देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो है हमने एक्चुअली यहाँ पे कुछ इक्वेशंस लेके सॉल्व करेंगे, लेकिन वो सॉल्व करना मकसद नहीं, मकसद ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दिखाना। तो ये फिनोमेना रेजोनेंस का है, रेजोनेंस का फिनोमेना ये होता है कि जैसे मान लीजिए आपकी मोटर, आपके पास मोटर है और मोटर गड्ढे में फंस गए ना, आप चले जाओ एकदम गड्ढे में फंस गए, आपके गड्ढे एकदम जोर से एक्सीलरेटर दे दो ना, तो जोर से जो एक्सीलरेटर दे दे तो गाड़ी आगे निकल जाती है। तो ये एक्चुअली कहलाता है मैकेनिकल रेजोनेंस, यानी एक तरह से वाइब्रेशंस को आपने एक्स्ट्रा टाइप की फ्रीक्वेंसी दे दी, वो फ्रीक्वेंसी ऐसी थी कि वो बढ़ती चली जा रही है, कम नहीं हो रही, गाड़ी चली जा रही सीधी साधी आप गड्ढे में, तो आप क्या करोगे, तो दो बंदे धक्का लगा, धक्का लगाने वाला कोई है नहीं, तो आपने एकदम एक्सीलरेटर दे दे, तभी लगती एकदम जब एक्सीलरेटर दे दे तो इसकी स्पीड जो बढ़ती तो ग्राफ उसके जो मैकेनिकल वाइब्रेशन है वो बढ़ते चले जाते, इस फेनोमेना को हम रेजोनेंस कहते हैं। तो ये रेजोनेंस का फिनोमेना सेकंड ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन के जरिए डिस्क्राइब किया था है कि जिसको जब हम सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने पर हमारे पास कुछ ये इक्वेशन आती है कि जैसे देखिए कोसाइन फंक्शन है, साइन फंक्शन है, साइन कोसाइन फंक्शन, यानी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस आते हैं, ठीक है। तो इससे गर्ज नहीं कि हम इसे कैसे सॉल्व करते हैं और आसान है सॉल्व करना है मुश्किल है, गर्ज ये कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आ रहे हैं हमारे पास, तो हमने एक्चुअली इस फिनोमेना को समझना है। वो फिनोमेना इसका ये है कि इसमें फ्रीक्वेंसी बढ़ती चली जाती है। तो अगर आपके पास मोबाइल है, सबके पास आजकल मोबाइल में एफएम रेडियो आता रहता है, अब रेडियो का रिवाज तो खत्म हो गया, रेडियो ट्रांसिस्टर का मोबाइल से ही है, तो ये जो एफएम की जो ब्रॉडकास्ट होती है, अगर रेजोनेंस का फिनोमेना नहीं होता तो एफएम की ब्रॉडकास्ट मुमकिन नहीं थी, क्योंकि एफएम की ब्रॉडकास्ट आपने देखी होगी, अभी आप जो स्टेशन फॉर एग्जाम्पल 92.7 सुन रहे हैं यहाँ पे, आप 20 किलोमीटर आगे निकल जाइए आपको सुनाई देना बंद हो जाएगा, क्यों, क्योंकि रेजोनेंस फिनोमेना कहता है एम्पलीट्यूड जो है बढ़ता चला जाता है, तो जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड हो जाएगा वहां पर वो ब्रॉडकास्ट आपको कम सुनाई देगी। तो एफएम की ब्रॉडकास्ट इसी रेजोनेंस फिनोमेना की वजह से होती है। एक रेजोनेंस फिनोमेना का नुकसान भी है, वो नुकसान ये है कि जब फौजी जो है किसी ब्रिज को क्रॉस कर रहे होते हैं तो मार्च पास में चलते हैं आमतौर से फौजी, तो उनका जो कमांडर है उन्होंने हुक्म देता कि नहीं आप अपने स्टेप ब्रेक कर दीजिए, क्यों ब्रेक कर दीजिए, क्योंकि जो पुल बना हुआ है उसकी अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है, वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहलाती है, और ये जो मार्च पास करते हुए आते हैं उससे भी एक फ्रीक्वेंसी डेवलप होती है, अब अगर इनकी ये फ्रीक्वेंसी उस नेचुरल फ्रीक्वेंसी से ज्यादा हो गई तो ब्रिज कोलैप्स कर जाएगा, तो इसलिए स्टेप ब्रेक करने को कहते हैं। ऐसे ही जो है ये कुछ म्यूजिशियंस होते हैं जो जाज सिंगर्स कहलाते हैं, तो उन्हें इस बात पर बड़ा फख्र होता है कि मान लीजिए ये गिलास है, गिलास नहीं है बोतल है, लेकिन मैथमेटिशियंस आर क्रेजी टू पुट देखें सपोज एनीथिंग टू बी एनीथिंग, ठीक है, तो दिस इज अ ग्लास, ग्लास है इसे पानी भरा हुआ,
ठीक है, जब गिलास से पानी भरा है तो इसका मतलब वाटर वेव्स है, तो इनकी अपनी कुछ नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी, ठीक है। अब वो अपने वायरस से ऐसी ट्यून निकालते हैं, इस फ्रीक्वेंसी की ट्यून निकालते हैं कि जिसकी फ्रीक्वेंसी इस पानी की नेचुरल फ्रीक्वेंसी से ज्यादा होती है, और जैसी ज्यादा होती है ग्लास टूट जाता है, जिसका मतलब साउंड वेव्स से लगे तोड़फोड़ हो सकती है। अक्सर देखा होगा दिवाली वगैरह में बड़े जबरदस्त पटाखे फोड़े जाते हैं, शीशे क्रैक हो जाते हैं, साउंड वेव्स से लगे होते हैं, ठीक है। और वो साउंड वेव्स कहां से आती है, साइन कोसाइन के फंक्शंस के जरिए एक्सप्लेन की जाती है, और यही साउंड वेव्स का तस्करा जो है यहां मौजूद है। ये सारी चीजें वो जो मैंने अभी आपसे कही, साउंड वेव का तस्करा यही है। फिर जब एक ही दफा सूर में फूंक मार दी जाएगी और जमीन और पहाड़ों को उठाकर एक ही जर्ब में रिजर्वता कर दिया जाएगा, तो उस दिन वो वाक्य पेश आएगा जिसे पेश आना है, और आसमान फट पड़ेगा और उस दिन वो बिल्कुल बहुत पड़ जाएगा। इसराफिल अलैहिस्सलाम सूर कहते हैं, एक ट्रम्पेट एक म्यूजिकल ऑर्गन होता है जो अंग्रेजी में ट्रम्पेट कहते हैं, वो ट्रम्पेट लिए बैठे हुए इनसे जानने के कब हुकुम हो कब उससे आवाज निकाले, तो वो जैसी उससे आवाज निकालेंगे उस आवाज की फ्रिक्वेंसी दुनिया की सारी चीजों की नेचुरल फ्रिक्वेंसी से ज्यादा होगी, तो हर चीज टूट फूट के बराबर हो जाएगी। हार्डनेस के लिए दिखाया, जमीन और पहाड़ों को उठाकर एक ही जर्ब में रेजर कर जाएगा, पहाड़ सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग समझ जाते हैं तो उस आवाज से वो पहाड़ भी टूट जाएंगे, तो उस सूर की वजह से धमाका होगा। वो सूर का फिनोमेना जो है डेटमेंट का फिनोमेना ऑफ रेजोनेंस व्हिच इज गवर्न्ड बाय अ सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन व्हिच सॉल्यूशन इज गिवन इन टर्म्स ऑफ साइन एंड कोसाइन। तो बहरहाल कहने को तो बहुत कुछ है, वक्त नहीं है, आगे अगर आप जानना चाहते हैं तो कुछ किताबें हैं मेरी। एक किताब तो ये है, ये पहले छपी थी 2005 में, ये इंग्लैंड से छपी थी, फिर बाद में जो है इसमें कुछ रिवीजन करके ये इंडिया में छपी भेजी है किताब, कुछ मजीद रिवीजन के साथ। तो अगर आपको मजीद कुछ तफसीलात चाहिए तो इन किताबों को देखना पड़ेगा। यहाँ पे एक साहिब और हैं, ये इतफाक से मेरी बेगम साहिबा होती हैं और मैं हमेशा इन्हें मौजूद नहीं है, फिर भी डर तो रहते ही है ना, तो मैं इनको हमेशा, आमतौर से लोग कहते हैं ना बेटर हाफ, लेकिन मैं बेटर हाफ नहीं कहता, बेटर टू थर्ड कहता हूँ हमेशा, उनकी मौजूदगी में भी और गैर मौजूदगी में भी। इसलिए कि अगर वो बेटर टू थर्ड ना होती तो इजाजत कहाँ देती यहाँ आने की, वहीं ना बैठा के रखती। सो शी हैज गिवन मी अ लॉट ऑफ स्पेस टू ग्रो, तो थैंक यू वेरी मच फॉर हर, है ना। एक किताब ये है मेरी, और इस किताब के बारे में देखिए मैं आपको बताऊंगा तो सही है कि ये सबसे पहले 1990 में छपी थी, पहले एडिशन था, उसके बाद 2004 में दूसरा एडिशन आया, फिर ये 2016 में तीसरा एडिशन आया। हर एडिशन में 100-100 पेजेस बढ़ते गए, तो अब ये तकरीबन 650 पेजेस की किताब है। और जो बेस्ट चीज है इस किताब के बारे में, 20 साल हो गए, 20 साल से मुस्तकिल चल रही है, पूरे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सारी यूनिवर्सिटी में ये डिफरेंशियल इक्वेशन के कोर्स में एज ए टेक्स्ट बुक है, और उसका थोड़ा उसको मुझे पैसे मिलते हैं। और पूरे गल्फ में एज ए टेक्स्ट बुक है, और चेक रिपब्लिक, रशिया, जापान, जॉर्डन, श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इन सब जगह एज ए टेक्स्ट बुक की लगी हुई है। तो दिस इज द बेस्ट पार्ट। दूसरा एक बेस्ट पार्ट ये कि मैक्सिको में एक साहब ने इसको स्पेनिश जबान में ट्रांसलेट करने का काम दिया हुआ है, तो कुछ दिनों बाद ये स्पेनिश जबान में दिया है, बहरहाल कुछ ना कुछ तो होगा इससे काम उससे बाद। तो बहरहाल जाने से पहले आपको एक टिप्स और दूंगा थोड़ी सी, समझे, कि देखिए हम अपनी जिंदगी को कैसे जो 100% बनाते हैं। जाहिर है मैथमेटिक्स का आदमी तो हर जगह कहीं ना कहीं उठान कैलकुलेशन करेगा, तो देखिए मैथमेटिक्स का मैं टीचिंग में हूँ, अदरवाइज रिसर्च में आए थे थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट, ये नजम साहब जानते हैं अच्छी तरह से कि मैं किस पे काम करता हूँ, है ना। मैं आइंस्टाइन की थ्योरी पे काम करता हूँ, तो बेसिकली आई एम थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट बाय रिसर्च। तो अब अगर हम कैसे बना सकते हैं लाइफ को 100%, मान लीजिए ए बी सी डी जो अल्फाबेट है हमारी पूरी, ए बी सी डी ई एफ जी एच, हर लेटर को हमने नंबर दिए, मान लिए ए को दिया 1, बी को दिया 2 एंड सो ऑन, जेड को दिया 26, ठीक है, ये सारे नंबर दे दिए 26 का। तो देखिए हार्ड वर्क को अगर हम जोड़ें तो ये 98% होता है, तो हार्ड वर्क जो 100% नहीं दे रहा, ठीक है। फिर नॉलेज को दिए, सारे नंबर जोड़ दिए, एन के ओ के सब पे जोड़ दिया, 96 है, नॉलेज से भी 100% नहीं आ रहा, क्या किया जाए भाई।
लव देखें, शायद प्यार मोहब्बत से कुछ काम बने, उससे भी लिखो लव से तो और खराब हो गया, 54% ही रह गया, है ना। इसीलिए गालिबन बुजुर्गों ने मना किया हुआ, खबरदार जो इश्क किया इसने गालिब निकम्मा कर दिया, वही वाला मसला है। तो बहरहाल लक किस्मत, किस्मत के रोनर होते रोते 47% ही है, ज्यादा नहीं, ठीक। और देखो भाई पैसा, कहते भाई पैसा इसका बड़े नक्शे होंगे, पैसा भी 72% का है, इससे भी काम नहीं बनता, तो कौन सी ऐसी चीज है जिससे काम बने। और देखो भाई शायद इससे काम जाए, लीडर बनने से, लीडरशिप में भी 89% आ रहा है, इसमें भी नहीं आ रहा 100%, इसका मतलब कुछ और देखना चाहिए हमको। तो देखे भाई क्या बनाता है हमें। So every problem has a solution only if we perhaps change our attitude. अगर हम अपना attitude change करें तो हर problem का solution मिल जाएगा। तो attitude का मतलब ये क्या ही दे? इस attitude में क्या आता है? हासिल जवाब। तो जब attitude को हम जोड़ते हैं, then we got 100%. तो ये हमारा attitude है जिंदगी के तहत और problem के तहत। अगर हम अपना attitude बदल लें तो हम 100% पा सकते हैं। असली चीज है कि हम सोचने का नजरिया बदले, अपना सोचने का तरीकेकार बदले, हमेशा पॉजिटिव सोचे, लोगों के काम आए, तब इंशाल्लाह हम हमेशा 100% पाएंगे। अदरवाइज आपने देख ही लिया, मैं सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन से ना नॉलेज 100% देती है, ना पैसा, ना प्यार, ना मोहब्बत, कुछ नहीं। सो अपना एटीट्यूड चेंज करना है, एंड दैट एटीट्यूड विल गिव यू 100%। सो एटीट्यूड इज एवरीथिंग, चेंज योर एटीट्यूड एंड चेंज योर लाइफ। तो आइंस्टाइन कहते थे आखिर में, बाबा आइंस्टाइन कह लो, हिंदुस्तान तो बाबाओं का मुल्क है, जो कुछ मुझे आता है वो हाजिर है आपके सामने, वक्त है और बहुत सारी चीजें बता सकता हूँ, लेकिन औरों को भी बोलता हूँ। और देखिए जब मैं काफी साल पहले 95 से पहले की बात है, लोग अक्सर मुझसे कहते थे, कोई मुझसे कहता है यार ये काम, अरे किताब में मैंने पढ़ा था किसी उस्ताद मुस्लिम को, मैं बहुत पढ़ा हूँ, लोग उर्दू वाले हैं वो सब जानते हैं, तो उन्होंने लिखा था कि भाई मेहनत करना पड़ा, कुत्ते का काम है, पिता मार के बैठा रहता है, तो मैंने पिते ही निकलवा दिया अपना, ना होगा पिता ना मार के बैठना, तो वो भी नहीं है, तो इसलिए मैं बैठा।